सिलोट चर्च इस रविवार की ऑनलाइन सभा में आप सभी का स्वागत है। God has been good to us throughout the month of August and brought us to the first Sunday of September. It is God's desire that we be blessed in every aspect of our life, in our family, in our profession, in our finances, in everything. तो आज जैसे हम प्रभु यीशु मसीह के नाम में परमेश्वर की उपस्थिति में आए हैं, हम विश्वास और आनंद के साथ इस सभा में बने रहें, क्योंकि परमेश्वर हमारी ओर है और परमेश्वर हमें आशीषित करना चाहते हैं। So let us thank God as we join together with the Victory Church worship team in the time of praise and worship, and thereafter let's receive God's anointed word from our senior pastors. आज सभा के तुरंत बाद प्रभु भोज होगा। We'll have Holy Communion right after the service. हम उम्मीद करते हैं उससे संबंधित सभी चीजों को आपने तैयार रखा है। So before we start the service, a quick reminder: if you are on our Facebook page or YouTube channel for the very first time, do check out the content available there. It will be very helpful for your spiritual walk with God. You can also like, subscribe, and press the bell icon to receive the notification of the latest uploads. आइए प्रार्थना के साथ हम आज की सभा को शुरू करें। परमेश्वर पिता, हम धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए। प्रभु, आज का दिन आपने बनाया है, आपने अपनी करुणा, अपनी दया को नया किया है, हम धन्यवाद देते हैं। Lord, your word says that all your plans are for our good. Your word says that you make work all things for our good when we choose to love you and to honor you with our life, when we choose to obey you, Father. So we thank you, Father, for all the good things that you have kept for us. परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आपकी सभी आशीषों के लिए। प्रभु जी, हम इस समय को आपके हाथों में सौंपते हैं। Holy Spirit, you take control over this time and you speak to each one of us, God. In Jesus' name we pray. Amen. Please enjoy today's service. Who breaks the power of sin and darkness? Who love is mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunders and leaves us breathless in all your wonder? The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. To order, who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of his brilliance. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place. Thank you. That you will bear my cross. You lay down your life, that I will be set free. I sing for all that you done for me. We just praise you, Lord, this morning, God, for all you have done, Lord Jesus. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave.
the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy, Lord. Worthy is the Lamb who was slain. Oh, worthy, Lord. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. So this is amazing grace. This is unfailing love. That you will take my place. You will bear my cross. We praise you, God. You laid down your life that I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me.
दी है, करने तूने दी है, घुटनों पर मैं गिर कर कहूँ तेरे बिन मैं ना जी सकूँ। We worship.
Our Spirit God, your name is worthy, Lord. His name is holy, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you. We welcome you, Holy Spirit. Holy Spirit, we welcome you. Here, la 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 la, my mama soul. Here, la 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 la. Here, la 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 la, my mama soul. Here, la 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 la. Good morning, all of you. आप सभी को good morning. Welcome to the presence of God. परमेश्वर की उपस्थिति में आपका स्वागत है. God is so good to us in the last whole month of August. अगस्त महीने में परमेश्वर बहुत ही भला रहा है. He has brought us to the first Sunday of the month of September. सितंबर महीने के पहले रविवार में वो हमें लेकर आया है. Month after month, His faithfulness is so great. महीने दर महीने दिन प्रतिदिन उसकी करुणा हमारे लिए महान है. Yes, it's good to finish a month with the help of God. हाँ, परमेश्वर की सहायता से एक महीने का समापन करना अच्छा है. But we have to also think this year 2021 is passing very fast. लेकिन हम ये भी जाने कि ये 2021 जो है बहुत ही शीघ्र जो है बीतता जा रहा है. We are coming to these four last month of 2021. 2021 के इन आखिरी चार महीनों में हम प्रवेश कर चुके हैं. These are called the bear month, मतलब September, October, November, December. These are the last four months. और September, October, November, December आखिरी चार महीने हैं जो बहुत ही कम समय बचा है. So when this bear starts, the year is ending. The fall has started. और जब ये समय शुरू होता है, साल समापन का दर्शाता है और साल समाप्त होने वाला है हम जानते हैं. And we have to look in the sight of God. How fruitful was this year? How much we have worked for God? How many souls we have won to Jesus? What is our treasure stored in heaven in this year? We have to reflect on that and check on our life. हमें अपने जीवन में जांचना होगा, देखना होगा कि साल में हमने क्या किया है, कितने फलवंत हुए हैं प्रभु के लिए, हमें ये देखना होगा. Still we have four more months. अभी भी चार और महीने हैं. So let's be very, you know, people who count our number of our days and ask God to make our life a fruitful in the kingdom of God. और होने दें कि अभी भी हम जो हैं फलवंत होने पाएं, परमेश्वर के राज्य में फलदाई हम लोग बनने पाएं. As our God is so faithful and He has been a good shepherd to us. हमारा परमेश्वर विश्वास योग्य है, वो हमारे लिए एक अच्छा चरवाहा रहा है. Let us also be faithful children to God. हम भी परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य जन बने. Let's also think how we can reflect and give back His love. और हो कि हमें सोचें और जानें कि कैसे हम अपने प्रेम को प्रकट कर सकते हैं परमेश्वर के प्रति. One great man of God, a great prophet, he said the promise for the month of September is. और एक परमेश्वर के महान जन ने इस प्रकार कहा है कि सितंबर महीने के लिए जो वायदा है हमारे लिए वो ये है. This is he said from taken from Philippians chapter 4 verse 19. और फिलिपियों 4 उसके 19वें वचन से हम इसे देख सकते हैं. I like to read it for you. और मैं इसे आपके लिए पढ़ना चाहूंगा. King James version. और किंग जेम्स अनुवाद में. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. और मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा. Whatever may be your need in this month of September.
और सितंबर महीने में चाहे आपकी आवश्यकताएं कुछ भी क्यों ना हो, The promise is he will supply all our need according to his riches in glory. Amen. और वायदा ये है कि वो अपनी बहुतायत के द्वारा हर एक कमी घटी को दूर करेगा. It's not as he's going to supply our need according to our needs. और ऐसा नहीं है कि हमारी जो आवश्यकता है उसके अनुसार वो उसे करेगा. No, he is going to supply the needs according to his riches in glory. लेकिन वो अपने महिमा सहित जो है वो अपने उस महिमा सहित धन के अनुसार वो हमारी हर एक घटी को पूरी करेगा. As I always tell you, his shovel, his spoon is bigger than our spoon. जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, उसका नाप जो है, उसका तौल जो है, वो हमेशा हमारे नाप और तौल से बड़ा है. So when God blesses, we need more space. और देखें, जब परमेश्वर आशीष देता है, हमें और अधिक स्थान की आवश्यकता होगी. We have to enlarge our territory. हमें अपनी सीमाओं को बढ़ाना होगा. Amen. Amen. Once again I say, but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. मैं फिर से कहूंगी कि मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा. Whoever catches this word and stand on this promise will be blessed. जो कोई इस वचन को लेकर इस वचन पर खड़ा होता है वो आशीषित होगा. Amen. Amen. Now let's pray for those who are celebrating their birthdays and wedding anniversaries today and the week to come. आइए हम लोगों के लिए प्रार्थना करें जो अपना जन्मदिवस या शादी की सालगिरह को आज या इस सप्ताह में मना रहे हैं. God has been so faithful. परमेश्वर बहुत ही विश्वास योग्य रहा है. He provided and kept you all this last year. इस पूरे साल भर उसने आपको संभाले रखा है, आपको सुरक्षित रखा है. As you celebrate your birthday and the anniversary. और जैसे आप अपना जन्मदिवस और शादी की सालगिरह को मनाते हैं. Keep him first and above everything. और हर एक चीज से सर्वोपरि आप परमेश्वर को बनाए रखें. Honor the Lord. परमेश्वर का आदर करें. Thank him and be grateful to him. उसे धन्यवाद दें, उसके प्रति धन्यवादी हृदय को प्रकट करें. And I promise this year is going to be a double portion of his blessing. और देखें हो कि ये साल आपके जीवन में दुगने आशीष का साल होने पाए. And as a church we want to pray for you and wish you a very wonderful year ahead. और कलीसिया के रूप में हम आपको शुभकामनाएं देना चाहते हैं. आने वाले साल की आशीषें हम पर आप पर बोलते Let's हैं. आइए हम प्रार्थना करें. Father, Thank you, Lord, for this opportunity to bring your children who are celebrating their birthdays and wedding anniversaries today and the week to come. प्रभु हम धन्यवाद देते हैं इस मौके के लिए कि हम आपके जनों को प्रभु तेरी उपस्थिति में ला पाएं जो अपना जन्मदिवस या शादी की सालगिरह को मनाते हैं. Father, you are such a good father. प्रभु तू एक बहुत ही अच्छा पिता है. Like a good shepherd, you kept them all the last whole year, Lord. एक अच्छे चरवाहे के रूप में तूने पिछले पूरे साल उन्हें संभाले रखा है. As a captain of the Lord of hosts, go before them, Lord. सेनाओं के यहोवा के रूप में तो उनके आगे आगे चल. Let them enjoy all the blessings you have prepared and kept for them, Lord. प्रभु सारी आशीषें जो तूने उनके लिए तैयार की हैं उसे वो पाने पाएं. Draw them to your heart. प्रभु तूने अपने हृदय के नजदीक Let them enjoy the height and depth and width of your love for them. प्रभु होने दे तेरे प्रेम की गहराई, ऊंचाई और चौड़ाई को वो जानने पाएं. Father, let them, Lord, all their prayers be answered. Let them receive the double portion of the blessing you have prepared for them. जो आशीषें तूने रखी हैं प्रभु उसका दुगना वो अपने जीवन में पाने पाएं. Thank you, Lord. We commit them into your loving care. धन्यवाद प्रभु, तेरे प्रेमी हाथों में हम उन्हें सौंपते हैं. In Jesus' name we pray. यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं. Amen. Amen. God bless you. Have a wonderful birthday and a blessed wedding anniversary. और जन्मदिवस की और शादी के सालगिरह की शुभकामनाएं. Now we are going to honor the Lord. हम परमेश्वर का आदर करना हम चाहेंगे. God always likes those who honor him. परमेश्वर पसंद करता है जो उसका आदर करते हैं. Who keep him first and above. जो उसे सर्वोत्तम स्थान देते हैं. Because the Bible also says that we have to keep God first. और हम जैसे बाइबल भी हमें बतलाती है कि हमें परमेश्वर को सर्वोत्तम स्थान देना है. So today I just want to place a few verses taken from the book of Proverbs chapter 3. नीति वचन उसके तीसरे अध्याय से कुछ वचनों को आपके सामने रखना चाहूंगा. And you know in King James version from 3 to 10 I'm not going to read all the verses. आप उसके 3 से लेकर 10 तक आप पढ़ सकते हैं. अभी हम सभी वचनों को नहीं देखेंगे. I will read few verses from that. You can read it at home. आप खुद बाद में इसे अपने लिए पढ़ सकते हैं. मैं कुछ वचनों को इसमें से देखूंगी. Number 1 verse number 5 trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. तो
तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। In all the ways acknowledge him and he shall direct your path। उसी को स्मरण करके सब काम करना, तब वे तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। Be not wise in your own eyes। अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना। And again verses down I'll see that read them। And with the first fruits of all then increase so shall their barns be filled with plenty and their presses shall burst out with new wine। अपनी भूमि की पहली उपज देकर यहोवा की प्रतिष्ठा करना, इस प्रकार तेरे खत्ते भरे और पूरे रहेंगे, तेरे रसकुंडों से नया दाखमधु उमड़ता रहेगा। So here some of the main points I want to stress is lean not unto your own understanding। और कुछ महत्वपूर्ण चीज जिस पर मैं ध्यान देना चाहूंगी वो ये है कि अपनी समझ का सहारा ना लेना। And in all the ways acknowledge his lordship। और अपने सभी मार्गों में परमेश्वर के प्रभुत्व को ध्यान रखना। Be not wise in your own eyes। अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना। Sometimes you know people they think they are very smart, they are very wise। कई बार लोग सोचते हैं वो बहुत ही समझदार हैं, बहुत ही बुद्धिमान हैं। Nothing is wiser than the word of God। परमेश्वर के वचन से बढ़कर कुछ भी अधिक जो है बुद्धिमानी का कार्य नहीं है। The word of God is the wisdom and it is the mouthpiece of God is the word of God। परमेश्वर का वचन ही जो है, परमेश्वर का मुख है, उसकी बातें हैं। Whatever God says in His word, that is the law for us। और जो भी परमेश्वर कहता है, वो उसका नियम है, उसकी व्यवस्था है हमारे लिए। Right from the beginning, right from the time of Abraham and Melchizedek, the tithes and the first fruits are mentioned in the Bible। अब्राहम के समय से ही हम देख सकते हैं दशमांश के विषय में जिक्र किया गया है बाइबल में। We read Abraham gave his tithes to Melchizedek। और हम ये पढ़ते हैं कि अब्राहम ने मेलकिसेदेक को जो है दशमांश दिया। He was not only a king, he was also a priest। वो केवल राजा ही नहीं था मेलकिसेदेक, वो एक याजक भी था। And because of that we see how much Abraham was blessed। और उसके कारण हम ये देख पाते हैं कि अब्राहम कितना आशीषित हुआ। And in the book of Leviticus God says again and again bring your first fruits and your tithes to the Lord। और उसके बाद में लेवस्था में भी हम देखते हैं परमेश्वर कहता है अपने पहले फल को और अपने दशमांशों को तुम लेकर आओ कर। Actually tithe means 10%। और देखें दशमांश का अर्थ है दसवां भाग, 10%। The first fruits means the first 10%। और पहला फल उसका अर्थ है जो पहला 10% है। And you know, suppose we earn 1,000 rupees। या मान लीजिए हम 1,000 रुपए कमा रहे हैं। The first tenth is God's। और उसका पहला जो 10% है वो परमेश्वर का है। That means 100 rupees belongs to God। इसका अर्थ है उसमें जो 100 है पहला वो परमेश्वर का है। And it's holy unto the Lord। वो परमेश्वर के लिए पवित्र है। But what about the 90%? बाकी 90% के विषय में क्या है? Is it unholy? क्या वो अपवित्र है? All that God gives to us is holy। जो भी परमेश्वर हमें देता है वो सब पवित्र हैं। But if we honor and keep the first 10% as holy unto the Lord, the remaining 90% also will be holy। It will also bring blessing unto us। अगर हम पहले उस भाग को जो है पवित्र मानकर हम रखते हैं, पहले 10% को, तो बाकी 90% भी जो है पवित्र है और परमेश्वर के लिए है। Romans chapter 11 verse 16 says। रोमियो उसका 11 और उसका 16 ये कहता है। For if the first fruit be holy, the lump is also holy। अगर पहला फल जो है, जब भेंट का पहला पेड़ा पवित्र ठहरा, तो पूरा गूंदा हुआ आठा भी पवित्र है। If the root be holy, so are the branches। और जब जड़ पवित्र ठहरी, तो डालियां भी ऐसी ही हैं। So if the first 10% is holy, separated unto God, then 90% is also holy, be blessed by God। जब भेंट का पहला पेड़ा पवित्र है या दसवां भाग जो है वो पवित्र है, तो बाकी जो आय है वो भी पवित्र है। So what I try to say is, और जो मैं बात समझाना चाहती हूँ ये, the Bible says, the word of God says, we will take it and obey it, let us not put our own interpretation and have our own understanding about it। जो भी परमेश्वर का वचन कहता है उसे हम लें और उसको वैसे ही माने, खुद हम अपनी समझ को या अपनी कल्पनाओं को उसके साथ में ना जोड़ें। Let us not be wise in our own eyes। हम अपने ही समझ में हम बुद्धिमान ना हो। The word of God says honor the Lord with thy substance। और देखें वचन बताता है कि अपने पदार्थ के द्वारा, वस्तुओं के द्वारा हम परमेश्वर का आदर करें। And with the first fruits of all the increase। हमारी सभी बढ़ोतरी का जो पहला फल है
उसके द्वारा. So shall thy barns be filled with plenty and your presses will burst out with new wine. तब तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे, तेरे रसकुंडों से नया दाखमधु मड़ता रहेगा. Do you want your storehouse to be full of blessings of God? दूसरे शब्दों में हम कहें तो हम चाहेंगे कि आपका घर जो है, परमेश्वर का जो भवन है, आपका घर जो है वो आशीषों से उमड़ता रहे. Release that first 10%. तो पहला दसवां भाग जो है वो परमेश्वर के लिए दें. And that 90% will overflow and will burst out and it will be plenty. और तब जो बाकी 90% है वो भी बहुतायत से उमड़ेगा और उसमें बहुतायत होगी. Hallelujah. Hallelujah. Do you understand what I mean? क्या आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? Today being the first Sunday of September. सितंबर का ये पहला रविवार है जहाँ with a joyful heart, with a thanksgiving, with the honor and holiness. Let us release our tithes and offering unto the Lord. आदर के साथ में, मान सम्मान के साथ में हो कि हम अपने भेंट और दशमांशों को परमेश्वर को दें. Let us not even dare to touch the 10% because it's holy unto the Lord. It belongs to God. जो दसवां भाग है, जो दशमांश है, वो परमेश्वर के लिए पवित्र है, परमेश्वर के लिए अलग किया गया है. उसे हम छूने की कोशिश ना करें. Then taste and see how good God is. तब चख कर देखें कि परमेश्वर कितना भला है. Then taste and see the challenge that you have is to hold and place the overflowing blessing of God. और देखें जो चुनौती है, जो स्वाद है, वो परमेश्वर की बहुतायत को देखना है. Hallelujah. Hallelujah. He's challenging you. वो आपको चुनौती दे रहा है. He says he will prove to you. वो ये कह रहा है, वो आपको ये साबित करेगा. That is our God. वो हमारा परमेश्वर है. Come, let's pray. आइए हम प्रार्थना करें. Father, I thank you, Lord, for your wonderful promises, Lord. प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं आपके अद्भुत वायदों के लिए. You are a God, Lord. You love your children and you want to see them blessed, O God. प्रभु, तू अपने जनों से प्रेम करता है और तू चाहता है कि तेरे जन, तेरे बच्चे आशीषित हों. Father, it is all our discipline and how we honor your word, O God. प्रभु, ये सब कुछ इस बात पर निर्भर है कि हम कितने अनुशासित हैं और हम कितना तेरा आदर करते हैं. Without any question or condition, help us to release the first 10% which is holy unto the Lord. बिना किसी शर्त के, बिना किसी सवाल के अनुग्रह दे प्रभु कि हम अपना पहला दसवां भाग जो है तुझे देने पाएं. Oh, thank you, Lord, for your obedience and love for your word for among your children. प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं तेरे प्रेम के लिए जो तेरे तेरे बच्चों के हृदय में तेरे प्रति हैं. Bless all our dear ones in Victory family. विक्ट्री परिवार में सभी प्रियजनों को तू आशीषित कर प्रभु. Because you are a shepherd, there is no lack, Lord. प्रभु, तू हमारा चरवाहा है और कुछ घटी हमें ना होगी. As a good shepherd, you want to provide everything for your एक अच्छे चरवाहे के रूप में तो अपने भेड़ों के लिए सब कुछ देना चाहता है. Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु. I pray for those who are sick today, touch and heal them. जितने लोग बीमार हैं प्रभु, तो उन्हें छू ले और उन्हें तू चंगा कर. Let your powerful healing flow in their bodies. तेरी सामर्थ्य चंगाई उनके शरीर में बहने पाए. People who need protection, protect them, Lord. जिन लोगों को प्रभु सुरक्षा की आवश्यकता है, उन्हें तू सुरक्षा प्रदान कर. Bless the marriages that is hurting. जो विवाह प्रभु जो संघर्ष से गुजर रहे हैं, उन्हें तू छू ले प्रभु. Bless the children in the studies as they started going to school. बच्चों को प्रभु उनके स्कूल में, उनकी पढ़ाई में तू आशीषित कर प्रभु. Bless all the children who are writing their exams. सभी बच्चे जो एग्जाम्स लिख रहे हैं, उन्हें तू आशीषित कर. Promotion, increase, transfer, whatever they need, let it come in Jesus name. पदोन्नतियां और बढ़ोतरी और जो भी प्रभु, हर एक चीज पर तेरी आशीष हो. Thank you, Father, for blessing your children. धन्यवाद प्रभु अपने जनों को आशीषित करने के लिए. In Jesus name we pray. यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं. Amen. Here is an opportunity for you to bring your offerings into the house of God. You can give your offerings by NEFT or IMPS. You can also use any of the UPI apps to give your offerings and tithes. You will be happy to know that your generous giving helps the work of God in reaching out to many people in need spiritually and physically. As a local expression of the body of Christ, it helps all of us to impact many a marginalized, downtrodden, and underprivileged, and it's supposed to share the love of God to many. Your obedience to God brings a great transformation in many lives. We pray that as you release your tithes and offerings according to God's word, God will meet all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Jesus, light of the world, shine upon us.
करेंगे अपने राज्य दिल्ली के लिए और अपने देश भारत के लिए। आइए हम प्रार्थना करें। प्यारे प्रभु यीशु मसीह, हम अपने महान देश के लिए प्रार्थना करते हैं। हम जानते हैं कि आप हम भारतवासियों से बेहद प्रेम करते हैं। हम अपने आदरणीय राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी के लिए और प्रिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए प्रार्थना करते हैं। हमारी प्रार्थना है कि प्रभु आपका सामर्थ्य हाथ उन पर बना रहे तथा उनकी सहायता करें कि वे विभिन्नताओं से भरे इस देश में एकता का प्रतीक बन सकें। प्रभु, इस देश के 130 करोड़ से भी अधिक लोग जो विभिन्न भाषा, धार्मिक, सामाजिक व आर्थिक पृष्ठभूमि से हैं, उनका नेतृत्व करने के लिए उन्हें स्वर्गीय बुद्धि एवं आत्मिक व मानसिक बल की आवश्यकता है। इस देश की अगुवाई के लिए उन्हें उत्तम स्वास्थ्य, शारीरिक बल, मानसिक तत्परता प्रदान करें। हम कैबिनेट, विभिन्न मंत्रालयों के मंत्रीगणों, देश के सभी सांसदों और विभिन्न राष्ट्रीय और स्थानीय राजनीतिक दलों के लिए भी प्रार्थना करते हैं। प्रभु, सभी को बुद्धि व उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करें। आपका हाथ उन पर बना रहे कि वे नागरिकों की भलाई के लिए सही कानून लाएं और साथ ही साथ अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों को विकसित करने और भारत के लोगों के जीवन को खुशहाल बनाने के लिए अथक प्रयास करें। प्रभु, हम भारत की संपूर्ण न्यायपालिका के लिए भी प्रार्थना करते हैं। उन्हें स्वर्गीय बुद्धि प्रदान करें कि वे इस देश भर की अदालतों के सभी मामलों में सही फैसले ले सकें और सभी लंबित मामलों का निपटारा कर सकें। प्रिय प्रभु, हम अपने सशस्त्र बलों के लिए भी प्रार्थना करते हैं। इस राष्ट्र की रक्षा के लिए उन्हें शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक शक्ति प्रदान करें और उनके परिवारों और प्रियजनों को आशीष दें। पिता परमेश्वर, हम अपने राज्य दिल्ली के लिए विशेष प्रार्थना करते हैं।
हम अपने आदरणीय उपराज्यपाल श्री अनिल बैजल जी और उनके कार्यालय पर आपकी आशीष की प्रार्थना करते हैं। उन्हें उत्तम स्वास्थ्य दें और आत्मिक आशीषों से भरपूर करें। हम अपने राज्य के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी, उनके मंत्रिमंडल, सभी मंत्रीगणों और उनके विभागों के लिए प्रार्थना करते हैं। उनके द्वारा पूरा किया गया प्रत्येक विकास कार्य के लिए प्रभु हम आपको धन्यवाद देते हैं। उनके परिवार और उनके हर एक कार्य पर आपकी आशीष बनी रहे। हमारी प्रार्थना है कि आप स्वर्गीय प्रकाशन और बुद्धि प्रदान करें कि वे सभी और भी नए और सृजनात्मक विचारों को लाकर इस राज्य को उन्नति और प्रगति की ओर आगे ले जा सके। प्रभु हम अपने राज्य के सभी विधायकों, सांसदों और विभिन्न दलों के राजनीतिक नेताओं और उनके परिवारों के लिए भी प्रार्थना करते हैं। वे सभी इस राज्य के विकास के लक्ष्य के साथ एक साथ मिलकर काम करने पाए। अनुग्रह दे कि वे अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों को और अधिक विकसित करने पाए। प्रभु हम अपने देश और राज्य के सभी अधिकारियों और नगर प्रशासन के लिए प्रार्थना करते हैं। आपका सामर्थी हाथ उन पर बना रहे और उनके परिवारों पर बना रहे। दिन प्रतिदिन के प्रशासनिक कार्यों में आप उनकी अगुवाई करें। प्रभु यीशु हम अपने राज्य के पुलिस कमिश्नर और सभी पुलिस अधिकारीगणों के लिए, उनके संपूर्ण विभाग के लिए प्रार्थना करते हैं। उन्हें हर प्रकार की परिस्थिति से निपटने और तुरंत निर्णयों को लेने की क्षमता, बल व साहस दें ताकि वे इस राज्य के कानून व्यवस्था को बनाए रख सकें। हम उनके लिए आशीष को मांगते हैं। प्रभु हम अपने देश और राज्य दिल्ली के लोगों के लिए विशेष रूप से प्रार्थना करते हैं। कृपया उनके कष्टों को दूर करें, गरीबी को दूर करें, उनकी बीमारी को चंगा करें और सभी वर्गों के लोगों के बीच राष्ट्रीय एकता आने पाए। सभी लोग और हमारे देश को आशीषित करें, भारत जीवित परमेश्वर की महिमा के लिए चमकने पाए। हम ये सारी प्रार्थनाएं प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अतुल्य नाम से मांगते हैं, आमीन। Well, it's always a joy to come to the presence of the Lord. परमेश्वर की उपस्थिति में आना हमेशा आनंद की बात है। We are getting used to these online services. हम इस ऑनलाइन सभा के अभ्यस्त हो रहे हैं। And also, I know that all the children of God all over the world, they are becoming expert in it. और उसी के साथ में दुनिया भर में हम जानते हैं परमेश्वर के सभी जन इस विषय में बहुत ही निपुण हो रहे हैं। While the Holy Spirit is still ministering to us through the online services. और पवित्र आत्मा ऑनलाइन सभाओं के द्वारा हमें जो है जरूर सिखा रहा है, हमारी सेवकाई कर रहा है। We continue to pray that soon these lockdowns be removed and in-person services will begin to take place. और हमारी प्रार्थना ये है कि शीघ्र जो है जो लॉकडाउन है वो समाप्त होने पाए और हम सामूहिक रूप से इकट्ठा होकर आराधना में शामिल होने पाए। All of us, we long to meet one another. जरूर हम सब की चाह ये है कि हम एक दूसरे से मिल पाए। We want to assemble ourselves together. हम साथ में इकट्ठा हो पाए। So we have to continue to pray. हमें साथ में प्रार्थना करना है। God is a good God. परमेश्वर एक भला परमेश्वर है। And I know that in this time of great challenges and difficulties, His grace has been sufficient for all of us. और हम जानते हैं इन बड़े मुश्किल और चुनौतीपूर्ण समयों में भी उसका अनुग्रह हमारे लिए काफी रहा है। His promise is like this: My grace is sufficient for you. उसका वायदा ये है कि उसका अनुग्रह हमारे लिए काफी है। In your weaknesses, my strength will be made manifest. और हमारी कमजोरी में उसकी सामर्थ्य जो है वो सिद्ध होती है। Let's continue to say of the Lord, He is my shepherd. हो कि हम प्रभु के विषय में कहें कि वो मेरा चरवाहा है। And He leads us to the green pasture. हरी हरी चराइयों में वो हमें ले जाता है। His presence is always surrounding us. उसकी उपस्थिति हमेशा हमें घेरे हुए है। And he first allowed us, then only we loved him. और पहले उसने हमसे प्रेम किया है और इसीलिए हम उससे प्रेम करते हैं। Hallelujah! Today the Lord has already started talking to you on our online services. और परमेश्वर हमारी ऑनलाइन सभाओं में आपसे बात कर रहा है। Through the time, even before the church has started, you have been watching all those wonderful, beautiful charity work that the church has taken up. और सभा शुरू होने से पहले के समय में भी आप देख रहे होंगे वीडियो में जो सारे सामाजिक सेवकाइयां कलीसिया के द्वारा हो रही हैं। All of our youngsters and igniters and 2840s and so many things, you know, happening in our church. और उसी के साथ में ही igniters हैं, 2840, कई सारी चीजें हैं, सभाएं हैं जो हो रही हैं। And I just want to remind you that today we'll have Holy Communion. मैं आपको स्मरण दिलाना चाहूंगा कि आज प्रभु भोज भी होगा। So I'm sure that you'll be prepared for that. और मैं उम्मीद करता हूँ आप उसके लिए तैयार हैं।
We do it because Jesus told us to do. और हम ये करते हैं क्योंकि यीशु ने हमें करने को कहा है. This morning, before we go to our word, इससे पहले कि हम अपने वचन में जाएं, I want to read a few verses from the Bible. बाइबल से कुछ वचनों को हम पढ़ेंगे. As a Bible reading, Bible reading में. And then we will pray and we'll go for our word. उसके बाद प्रार्थना करते हुए हम आगे बढ़ेंगे संदेश में. This is taken from 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 28. पहला कुरिन्थियों 1 उसके 26 से 28 तक हमें देखते हैं. And then one verse from 1 Samuel chapter 2 verse 8. उसके बाद पहले शमूएल दूसरा अध्याय उसका 8वां वचन हम देखेंगे. For ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh. हे भाइयों अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि ना शरीर के अनुसार बहुत ज्ञानवान नॉट मेनी माइटी और ना बहुत सामर्थ्य नॉट मेनी नोबल ना बहुत कुलीन बुलाए गए बट गॉड हैज चोजन द फूलिश थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू कंफर्म द वाइज परंतु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया कि ज्ञानवानों को लज्जित करे एंड गॉड हैज चोजन द वीक थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू कंफर्म द थिंग्स व्हिच आर माइटी परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करे एंड बेस थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड एंड थिंग्स व्हिच आर डिस्पाइज्ड हैथ गॉड चोजन परमेश्वर ने जगत के नीचों को तुच्छों को वरन जो हैं भी नहीं उनको भी चुन लिया ये एंड थिंग्स व्हिच आर नॉट टू ब्रिंग टू नॉट थिंग्स दैट आर कि उन्हें जो हैं व्यर्थ ठहराए Let's read 1 Samuel chapter 2 verse 18 in NLT. आइए पहला शमूएल उसका दूसरा अध्याय उसका 8वां वचन पढ़ें. He lifts the poor from the dust. वो दरिद्र को धूल से उठाता है. And the needy from the garbage dump. और दरिद्र को घूरे में से निकाल खड़ा करता है. He sets them among the princes. ताकि उनको अधिपतियों के संग बिठाए. Placing them in seats of honor. और महिमा में महिमा युक्त सिंहासन के अधिकारी बनाए For all the earth is the Lord's, क्योंकि पृथ्वी के खंभे यहोवा के हैं and he has set the world in order. और उसने उन पर जगत को धरा है Let's pray. आइए प्रार्थना Father करें God, we thank you for this morning online service, Lord. प्रभु आज की सुबह की इस ऑनलाइन सभा के लिए हम तेरा धन्यवाद देते हैं Your word says that delight thyself in the Lord, he will give you the desire of your heart. तेरा वचन कहता है कि हम प्रभु परमेश्वर में प्रसन्न हो मग्न हो और वो हमारी मनोरथों को पूरा करेगा Grace, we are delighting ourselves in you, Jesus. प्रभु तेरी अनुग्रह दया से हम तुझ में प्रसन्न हैं आनंदित हैं. You will give us the desire of our heart. तू हमारे हृदय की इच्छाओं को पूरा करेगा. The desire of our heart is God. We want to come in person and worship you together live. हमारे हृदय की इच्छा ये है कि प्रभु हम व्यक्तिगत रूप से तेरे सामने आएं और सजीव आराधना में शामिल हों. And you will cause that to happen very soon, O Lord. प्रभु शीघ्र तू हमें मदद कर कि वो हम कर पाएं. Jesus, today I pray for these verses we just read it before your children प्रभु ये वचन जो अभी हमने पढ़ा है हम इसके लिए प्रार्थना करते हैं I pray Lord that you will stretch out a hand touch the preaching of the word प्रभु हमारी प्रार्थना है कि आप अपने हाथों को बढ़ाएं और इस वचन को through the foolishness of the preaching of the word वचन के प्रचार की इस मूर्खता के द्वारा you have desired Lord to save those and deliver those who believe it प्रभु तूने निर्णय लिया जो उस पर विश्वास करता है उन्हें तो उद्धार दे बचाए so we bring the word to your people जैसे तेरे वचन को हम तेरे जनों के समक्ष रखते हैं as your people lord your saints join lord their faith along with the word that's being heard जैसे तेरे जन तेरे संत प्रभु जो वचन वो सुनते हैं उसके साथ अपने विश्वास को लगाते हैं let it bring deliverance वो छुटकारा लेकर आने let it bring healing वो चंगाई को लेकर आने let it bring joy वो आनंद को लेकर आने let it bring your presence in our life तेरी उपस्थिति को हमारे जीवन में लेकर आने अपने जनों को छू ब्लेस द टाइम समय को आशीषित ब्लेस एवरी हाउस हर एक घर को आशीषित एवरी रूम हर एक कमरे को आशीषित सम ऑफ द मे बी इन इन ट्रांसपोर्ट और व्हीकल्स ओ लॉर्ड हो सकता है कई यात्रा में सुन रहे हैं या गाड़ियों में हैं जो हम शामिल हो रहे हैं ट्रैवलिंग या वो ट्रैवलिंग में होंगे ब्लेस द प्रीचिंग ऑफ द वर्ड वचन के प्रचार पर तेरी आशीष हो यू सेड फादर और प्रभु तूने कहा माय वर्ड विल नॉट रिटर्न एम्प्टी कि तेरा मेरा वचन खाली वापस नहीं आएगा दैट विल फुलफिल फॉर what the word is sent jis cheez ke liye wo bheja gaya hai use wo pura karega bless the word वचन को आशीषित कर make it a blessing for others दूसरों के लिए आशीष का कारण give you all the glory सारी महिमा हम तुझे देते हैं jesus name we pray यीशु के नाम से हम everybody said सब कहें amen amen wherever in your houses you are position there give a big clap unto the lord जहां कहीं से आप जुड़ रहे हैं अपने स्थानों में जोरदार तालियां बजाएं प्रभु के लिए because the grace of god abounds when you begin to praise and worship क्योंकि जब उसकी स्तुति आराधना हम करते हैं उसका अनुग्रह बढ़ने लगता है today the topic of my message is humility आज का मेरा विषय जो है वो है विनम्रता
humility. और विनम्रता. We are all quite familiar with his word. हम सब इस शब्द को हम जानते हैं. Let me just go to the dictionary and find out the meaning of it. और dictionary में अगर हम जाकर शब्दकोश में इसका अर्थ देखें तो क्या है वो देख सकते हैं. The definition of the word humility in Merriam-Webster's dictionary. और देखिए Merriam-Webster में जब हम देखते हैं तो उसका अर्थ ये है. Humility means freedom from pride or arrogance. और वो कहता है कि घमंड और अहंकार से छुटकारा. The quality or state of being humble. एक विनम्र बने रहने की एक दशा. Freedom from pride or arrogance. घमंड और अहंकार से छुटकारा. The quality or state of being humble. और एक विनम्र बने रहने का स्तर या अवस्था. If you look at the whole Bible, अगर हम पूरे बाइबल को भी देखें, and you know, closing down with Revelation, प्रकाशित वाक्य तक अगर हम देखते हैं, you know that Jesus has humbled himself. आप देख सकते हैं यीशु ने अपने आप को दीन किया. Humility has been the word, the love of God and the humility of God has been the words in the New Testament. और देखें विनम्रता जो है और परमेश्वर का प्रेम जो है वही मुख्य बातें रही हैं वचन में. The last few verses, a few weeks, we have been talking about the believer's authority and the priesthood of a believer. और पिछले कुछ सप्ताह से हम एक विश्वासियों के अधिकार क्षेत्र के विषय में, एक याजक के रूप में विश्वासी का जो स्थान है, इन सब विषयों में हम बात करते आए हैं. I and you should not think that we have completely covered believers authority. और हम ये ना सोचें कि विश्वासियों के अधिकार क्षेत्र के विषय में हम सब कुछ जान गए हैं. What we have learned together is not even 1% or 2%. जो हमने साथ में सीखा है वो 1% या 2% भी नहीं. So much you and I have to learn about the believers authority. बहुत कुछ है जो एक विश्वासी के अधिकार क्षेत्र के विषय में हमें सीखना है. Today also we are tapping into one of the resources of the believers authority. आज भी विश्वासियों के अधिकार क्षेत्र में जो एक क्षेत्र है उसको हम छू रहे हैं. That is humility. वो है विनम्रता. You know, I want to make it clear to all of us. मैं स्पष्ट करना चाहूंगा इस बात को. God has called us to be like ambassador for Christ in the world. परमेश्वर ने हमें बुलाया है कि इस जगत में हम उसके राजदूत समान हो. Quite a number of us are familiar with the embassies and high commissions and ambassadors. और राजदूत और राजनिवास जो हैं इनके विषय में हम में से कई लोग हम जानते हैं. If I can just very quickly explain this and then move on to my points. और शीघ्र इस बात को समझाते हुए अगर मैं आगे बढ़ूं. For example, United States of America. और उदाहरण के लिए अब अमेरिका ले लीजिए. In the US, और अमेरिका में इंडियंस आवर गवर्नमेंट हैज एन एम्बेसी देयर. और वहां पर हमारी सरकार, भारत की सरकार जो है उसका एक राजदूत है. वी हैव आवर इंडियन एम्बेसडर देयर. और वहां पर हमारे अपने राजदूत भी हैं. एंड दे हैव अ प्लेस ऑफ देयर ओन. उनका अपना स्थान है उधर. And in that place, the ambassador of India, he is in charge of everything. और वहाँ पर जो वहाँ के राजदूत हैं, उस दूतावास में, वो जो हैं सब चीजों की निगरानी रखते हैं. Inside that compound that America has allotted for India, inside the compound, all the rules and regulations of India is applicable there. और देखिए उस राजदूत उस दूतावास के अंदर में भारतीय सारे नियम कानून जो है वहां पर लागू होते हैं. People cannot just come inside as they liked. जैसा उनका मन करता है वैसे लोग अंदर नहीं आ सकते. That embassy of India right there in the land of America, it represents the government of India. और देखें अमेरिका देश के अंदर ही जब हमारा दूतावास है वहां, तो वो दूतावास पूरे भारत को, भारत की सरकार को वहां प्रदर्शित करता है. And the rules and regulations are exactly what we have here. और जो हमारे नियम कानून है वही उधर भी है. Same thing apply that to the ambassador for Christ. और मसीह के लिए जो राजदूत हैं उसके बारे में भी सही, उसके विषय में सही वही नियम है. Every believer is an ambassador for Christ. हर एक विश्वासी परमेश्वर का राजदूत है. So your very life is the embassy of God. आपका अपना जीवन ही परमेश्वर का दूतावास है. The temple of God. परमेश्वर का मंदिर है आपका जीवन. The spirit of God is there. परमेश्वर की आत्मा इसमें वास करती है. So all the rules and regulations of heaven is operating in your life. Hallelujah. और स्वर्ग के सारी नियम और विधियां आपके जीवन में कार्य कर रही हैं. You have the power of binding and loosing. आपके पास में बांधने और खोलने की सामर्थ्य है. You have got the power to set people free. आपके पास में सामर्थ्य है कि आप लोगों को आजाद करें. The powers of the world to come. You know, the kingdom of God's power is operational inside you. और परमेश्वर के
राज्य का जो सामर्थ्य है वो आप में कार्य कर रहा है. Hallelujah. Hallelujah. So that is again you have to realize that the believer's authority is to be like an ambassador in this world for Christ. विश्वासी के अधिकार क्षेत्र में ये बात भी आती है कि हम इस जगत में परमेश्वर के राजदूत के समान हम रहें. But we avoid two things right here. यहाँ पर दो चीजों को हम छोड़ देते हैं. Being proud, we avoid. हमें जो है घमंडी होना छोड़ना है. Being arrogant, we avoid. अहंकारी होना हमें छोड़ना है. And I think every born again child of God, I'm not talking about people who are having a Christian religious name. और देखें हर एक नया जन्म पाया हुआ व्यक्ति, मैं यहाँ yes. पर उनके विषय में बात नहीं कर रहा हूँ जिनका नाम जो है सुनने में ईसाई लगता है. There's a religion and there's a kingdom of God, the church of God. और देखें हाँ एक धर्म भी है, ईसाई धर्म, और एक है परमेश्वर का राज्य. So the principles in the Bible, you know, they are not just are applicable to this religious stuff. और देखें ये जो धार्मिक बातें हैं जो ईसाई धर्म से संबंधित हैं उसमें परमेश्वर के राज्य की बातें शामिल नहीं होती हैं. But if you are a believer born again, लेकिन अगर आप विश्वासी हैं, आपने नया जन्म पाया है, humility works in you, hallelujah. तब विनम्रता आप में कार्य करती है. You work everything on the basis of humbleness. और विनम्रता के आधार पर आप सब कुछ करते हैं. Before I go and give you my points, और देखें इससे पहले मैं जाकर अपने बिंदुओं को कहूं. I just want to touch the life of Paul. मैं पौलुस के जीवन को लेना चाहूंगा. Saul became Paul because of the encounter he heard with Jesus on the way to Damascus. शाऊल जो पौलुस बन गया उस मुठभेड़ के कारण जो प्रभु यीशु के साथ उसका हुआ दमिश्क के मार्ग में. He had the greatest revelation about the church. कलीसिया के विषय में सबसे बड़ा प्रकाशन उसने पाया. Jesus personally had an encounter with Paul. यीशु व्यक्तिगत रूप से पौलुस से मिले, उसके साथ उसकी मुठभेड़ हुई. But if you meditate or you read about his life, लेकिन अगर हम उसके जीवन को पढ़ते हैं, as he grows, as he walks with the Lord, his life is getting changed. जैसे वो प्रभु के साथ में अपने जीवन को जी रहा है, उसका जीवन बदलता गया. Hallelujah. In 1 Corinthians chapter 15 verse 9, पहला कुरिन्थियों 15 उसका 9 अगर हम we read like this in KJV. हम KJV में इस प्रकार पढ़ते For हैं. For I am the least of the apostles. क्योंकि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ. That I am not meet to be called an apostle. वरन प्रेरित कहलाने के योग्य भी नहीं. Because I persecuted the church of God. क्योंकि मैंने परमेश्वर की कलीसिया को सताया था. You look at the word. अब वचन को देखिए. He says I'm the least of the apostles. वो कहता है मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ. But every letter, whether it's any of these cities there, is always a Paul an apostle. और देखें कोई भी पत्रियां जो उसने लिखी हैं सब वो इस प्रकार से है कि पौलुस जो प्रेरित है, called by God, not by man. जो परमेश्वर के द्वारा बुलाया गया, मनुष्य के द्वारा नहीं. That apostle says here, I am the least of the apostles. वही प्रेरित कहता है कि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ. You know when he says this? आप जानते हैं ये कब कह रहा In है? AD 59. ईशु पश्चात जो है yes. वो कह रहा है 59वें साल में कि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ. He's comparing himself to the apostles of Jesus. वो यीशु के अन्य प्रेरितों के साथ में तुलना करता है. And you look at his humility, he says that I am the least. आप देखिए उसकी विनम्रता को, वो कहता है मैं सबसे छोटा हूँ. I can't even be called an apostle. मैं एक प्रेरित कहलाने के योग्य भी नहीं. Because I persecuted the church of God. क्योंकि मैंने परमेश्वर की कलीसिया को सताया था. And that he says that in AD 59. और वो ईसा पश्चात 59वें साल में वो कह रहा है. Look at what he says in AD 64. आप देखिए ईसा पश्चात 64वें साल में वो क्या कह रहा है. I look at Ephesians chapter 3 verse 8. इफिसियों 3 उसका 8 अगर हम देखें. We are reading in KJV. KJV में. Unto me who am less than the least of all saints. मुझ पर जो सब पवित्र लोगों में से छोटे से भी छोटा हूँ. Is this grace given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ? ये अनुग्रह हुआ कि मैं अन्य जातियों को मसीह के अगमे धन का सुसमाचार सुनाऊं. In 59 he compares himself to the apostle and says I am the least, I am the lost. 59वें साल में वो तुलना करता है प्रेरितों के साथ, वो कहता है प्रेरितों में मैं सबसे छोटा हूँ. In 64 he compares himself to the saints of God, to all the believers. और 64वें साल में वो सभी पवित्र लोगों से जो परमेश्वर के विश्वासी गण हैं उनके साथ वो तुलना कर रहा है. And he even says I am the least of all the saints. वो कहता है कि उनमें मैं छोटे से भी छोटा हूँ. And you know, look at his humility, how it's growing. आप देखिए उसकी विनम्रता किस तरह बढ़ रही है. And now you see what he says in AD
65 after 1 year. इसके एक साल बाद 65वें साल में वो क्या कह रहा है? 1 Timothy chapter 1 verse 15. पहला तिमोथियों पहला अध्याय उसका 15वां वचन. This is a faithful saying and worthy of all acceptation. यह बात सच और हर प्रकार से मानने की योग्य है. The Christ Jesus came into the world to save sinners. Of whom I am chief. कि मसीह यीशु पापियों का उद्धार करने के लिए जगत में आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूँ. I want all the believers, saints of God, to see this. मैं चाहूँगा आप सभी जन इस बात को देखें. In 59, he says, "I'm the least of the leaders, apostles." और 59 में वो कह रहा है, सभी प्रेरितों में मैं सबसे छोटा हूँ. In 64, he says, "I'm the least of even believers." 64 में वो कह रहा है कि सभी विश्वासियों में मैं छोटे से भी छोटा हूँ. And in 65, he says, "I'm the chief of sinners." और 65 में वो कहता है, सब पापियों में सबसे बड़ा पापी मैं हूं. Not only compare himself with the apostles and the believers, saints of God. वो केवल अपनी तुलना प्रेरितों के साथ और विश्वासियों के साथ ही नहीं कर रहा. He compares himself with the sinners. वो अपनी तुलना पापियों के साथ कर रहा है. And he says that I am the chief. और वो कह रहा है सबसे बड़ा पापी मैं हूं. I'm the worst person. सबसे बुरा व्यक्ति मैं हूं. Oh, look at this man. आप इस व्यक्ति को देखिए. Who had the privilege of going into the third heaven. जिसके पास में ये जिसने जो तीसरे स्वर्ग तक गया. He saw the glory of God. उसने परमेश्वर की महिमा को देखा. He heard the languages that human beings could not even understand. उन्होंने उस बोलियों भाषाओं को सुना जो मनुष्य समझ भी नहीं पाते. And that man with the greater revelation is telling that I am even the chief of sinners. वो व्यक्ति उस बड़े प्रकाशनों को पाने के बावजूद कहता है, मैं पापियों में सबसे बड़ा हूँ. That's what I want to bring before you and me, the spirit of humility. और यही बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, विनम्रता की आत्मा. With all the revelation of the secrets of God that was given to him. और वो सारे भेद जो परमेश्वर ने उसे दिए. And he humbles himself. वो अपने आप को विनम्र करता है. And he says that without him I cannot even survive. और वो कहता है उसके बिना मैं नहीं जी पाऊंगा. Oh, you and I need the grace of God. आपको और मुझे परमेश्वर के अनुग्रह की आवश्यकता है. He is all that we have. और देखें वही हमारे जीवन में है. Today, friends, brothers and sisters, I tell you, please remove pride and arrogance from your life. अपने जीवन से घमंड और अहंकार को दूर करें. Let us become humble and sit at the feet of God to listen to what He wants to tell to us every day. हो कि हम विनम्रता के साथ उसकी उपस्थिति में बैठें और जानें कि वो हमसे क्या कहना चाहता है. A man who preached the gospel from Jerusalem to Illyricum. और देखें वो व्यक्ति जिसने यरूशलेम से इल्रिकम तक जो है सुसमाचार Who has been beaten with many stripes and thrown into the prison. और वो व्यक्ति जिसे मारा पीटा गया, बंदगृह में डाल दिया गया है. A man who was on the sea for 14 days without seeing sun and the moon. और वो व्यक्ति जो 14 साल तक जो है, 14 दिनों तक जो है समुद्र के बीच में था बिना सूरज को देखे हुए. Protected by the love of God. लेकिन परमेश्वर के प्रेम के द्वारा वो सुरक्षित था. Protected by the power of God. परमेश्वर की सामर्थ के द्वारा वो सुरक्षित था. God had to dispatch an angel to go to that ship on the sea and tell him and encourage him. और देखें परमेश्वर खुद उस जहाज में प्रकट हुआ और उसे उत्साहित किया. Today we are talking about the topic of humility or humbleness. आज हम विनम्रता उस विषय पर हम मनन कर रहे हैं. Sometimes so sad to see believers becoming very arrogant and proudful. कई बार देखना बहुत दुख की बात है कि विश्वासीगण इतने घमंडी और अहंकारी हो जाते हैं. I believe that you know the time has come. This virus has made it everyone known to everyone that without God's grace you and I cannot survive. और देखें इस महामारी के दौरान एक बात हमने सीखा है जाना है, बिना परमेश्वर के अनुग्रह के हम नहीं गुजर पाएंगे. Let no words of pride and arrogance proceed out of our mouth. हमारे मुंह से कोई भी घमंड और अहंकार की बात ना निकलने पाए. Hallelujah. Let's walk behind Jesus with the humility of heart. हृदय में विनम्रता के साथ में हम यीशु के पीछे चलें. I'm going to give you 3 points.
तीन बिंदु मैं आपको देना चाहूंगा। फर्स्ट पॉइंट इज दिस, और देखें पहला बिंदु ये है, हंबलनेस ब्रिंग्स योर प्रमोशन। विनम्रता, नम्रता जो है पदोन्नति को लेकर आती है। हंबलनेस ब्रिंग्स योर प्रमोशन, और विनम्रता पदोन्नति को लेकर आती है। इट इज श्योर दैट यू एक्सेप्ट द लॉर्ड एज योर पर्सनल सेवियर। हां, आपको निश्चय है आपने प्रभु यीशु को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया है। एंड योर नेम इज रिटन इन द बुक ऑफ लाइफ, और आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा गया है। यू आर वाटर बैप्टाइज्ड, आपने पानी का बपतिस्मा लिया है। एंड यू आर स्पिरिट फिल्ड, आत्मा से आप भरे हुए हैं। एंड यू स्पीक इन टंग्स, अन्य भाषाओं में आप बोलते हैं, व्हिच इज अ प्रेयर लैंग्वेज, जो प्रार्थना की भाषा है। द लॉट ऑफ यू नो डॉक्ट्रिनल प्रॉब्लम ओवर दैट, और उसके विषय में कई धर्म सिद्धांति भी समस्याएं हैं, संघर्ष हैं लोगों के जीवनों में। फॉर द ग्रेट लर्नड थियोलॉजियंस, बहुत बड़े बड़े जो विद्वान हैं उनको ये समस्याएं हैं। बट फॉर ऑर्डिनरी पीपल लाइक यू एंड मी, आपके और मेरे समान साधारण विश्वासियों, वी डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद द डॉक्ट्रिन, हमें उसमें कोई समस्या नहीं दिखती है। गॉड फिल्ड अस, जीसस फिल्ड अस विद द होली स्पिरिट, प्रभु यीशु ने हमें पवित्र आत्मा से भरा है। वी आर स्पीकिंग इन टंग्स, और हम अन्य भाषाओं में बोलते हैं। दैट्स ऑल वी नो, हालेलुया, हमें इतना ही पता है। वी डोंट नो एनी अदर डॉक्ट्रिन अबाउट दैट, उसके अलावा और कोई डॉक्ट्रिन हम नहीं जानते। आई डोंट हैव, मे बी यू हैव इट, बट आई डोंट हैव इट, मेरे पास में कोई और डॉक्ट्रिन नहीं है। आई वाज वर्थलेस, मैं अयोग्य था। जीसस सेड मी, यीशु ने मुझे बचाया। गॉट मी यू नो बैप्टाइज्ड इन द वाटर, पानी में बपतिस्मा दिलाया। फिल्ड मी विद द होली स्पिरिट, पवित्र आत्मा से मुझे भर दिया। एंड गिव मी द प्रेयर लैंग्वेज, और मुझे वो प्रार्थना की भाषा दी। आई एंजॉय, हालेलुया, मैं इसका आनंद उठाता हूं। Do you enjoy it? क्या आप इसका आनंद उठाते हैं? If you enjoy, say hallelujah. अगर आप इसका आनंद उठाते हैं, That's all the doctrine we have. We don't have any other doctrine. यही हमारे पास में डॉक्ट्रिन और कुछ नहीं है। If you are not filled with the Holy Spirit, अगर आप पवित्र आत्मा से नहीं भरे हैं, Just ask Jesus to fill you. आप यीशु से मांगे कि वो आपको भरे। Pray, Jesus fill me with your Holy Spirit. आप कहिए प्रभु यीशु मुझे पवित्र आत्मा से भर दे। And then put your faith into action. और अपने विश्वास को कार्य में लाएं। Whatever words comes on your tongue, speak it out. जो भाषा आपके मुंह से निकलती है, शब्द आते हैं, उसे आप विश्वास में बोलिए। Don't listen to your mind. अपने मन की ना सुने उस समय पर। Your mind will make a fool of yourself. और आपका मन जो है आपको मूर्ख ठहराने की कोशिश करेगा। Always a mind makes a fool of ourselves. हमेशा हमारा दिमाग जो है, हमारे विचार जो है, हमें मूर्ख ठहराने की कोशिश करते हैं। It will say that you are crazy. और वो कहेगा कि तुम पागल हो। No, just tell that mind to shut up. Hallelujah. आप अपने मन को कहिए उस समय पर कि वो शांत हो जाए। Speak the word that God has put in your tongue. जो शब्द परमेश्वर आपकी जुबान पे देता है, उसे बोलिए और उसके बहाव को आप देख पाएंगे। So as we walk in humility, जैसे हम विनम्रता में चलते हैं, your promotion, my promotion comes. आपकी और मेरी पदोन्नति आती है। What is the meaning of promotion? पदोन्नति का क्या अर्थ है? Glory to glory. महिमा से महिमा तक। Faith to faith. विश्वास से विश्वास। Holiness to holiness. पवित्रता से पवित्रता। Righteousness to righteousness. धार्मिकता से धार्मिकता। Hallelujah. Hallelujah. And you are full of the fruit of the Holy Spirit. आप पवित्र आत्मा के फल से परिपूर्ण हैं। Look at a word from the Bible, James chapter 4 verse 10. याकूब चार उसका दस अगर हम पढ़े। We are reading in KJV. और KJV में हम इसे देख रहे हैं। Humble yourself in the sight of the Lord. प्रभु के सामने दीन बनो। And he shall lift you up. तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। Humble yourself in the sight of the Lord. परमेश्वर के सामने दीन बनो। And he shall lift you up. तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा, not उठाएगा। Not your boss. आपका बॉस नहीं। Not your CEO. आपके CEO नहीं। Not anybody in the world. कोई और नहीं। Your promotion comes from God. Hallelujah. आपकी पदोन्नतियाँ परमेश्वर की ओर से आती हैं। Oh, but you have to humble. लेकिन आपको अपने आप को दीन करना है। You know, you can have a lot of meaning for the word humble. विनम्रता उस शब्द के कई अर्थ आप देख पाएंगे। Humility or humbleness means waiting for the time of the Lord. और देखें विनम्रता का अर्थ है परमेश्वर के समयों का इंतजार करना। Don't be always hasty. हमेशा जल्दीबाजी में ना रहें। He that believes he never makes hasty. और देखें जो विश्वास करता है वो जल्दीबाजी में नहीं रहता। He just trust in the Lord. आप परमेश्वर पर विश्वास करें। Whether this is your admission in the college or schools. चाहे आपके कॉलेज या स्कूल का एडमिशन की बात हो। Or it is about an appointment. या किसी अपॉइंटमेंट से संबंधित हो। About a job. किसी नौकरी से संबंधित। Or it may be about You know, find your partner. ये अपने जीवन साथी के विषय में हो। Or for a place to find a place of your house. या फिर आप घर की तलाश में हैं उससे संबंधित कोई बात हो। Or a breakthrough in your finances. या आर्थिक चीजों में आप एक छुटकारा चाहते हो। Or it may be about your business. या आपके व्यापार से संबंधित होगा। I want to tell every one of us. मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगा। You just wait for the
time of the Lord. आप परमेश्वर के समयों का इंतजार करें. That does not mean you should just keep quiet. इसका अर्थ ये नहीं है कि आपको बस शांत रहना है. And do nothing. और कुछ नहीं करेंगे आप. Leave everything in the hand of the Lord. सब कुछ परमेश्वर के हाथ में सौंपें. Whatsoever your hand can find, you do it. जो भी आपके हाथ को लगता है उसे आप करें. In His time, He will do everything beautiful. अपने समय में वो सब कुछ करेगा. Everything right person will come to you if you let God choose a partner for your life. अगर आप परमेश्वर को अनुमति देंगे कि वो आपके जीवन में आपके जीवन साथी को तलाश करे तो सही व्यक्ति को लेकर आएगा. If you are running around checking on people, अगर आप इधर उधर दौड़ रहे हैं लोगों को जांचते हुए, let me tell you, you are only chasing a butterfly. मैं आपसे कहूंगा आप बस तितलियों के पीछे भाग रहे हैं. But if you just stay on the Lord, लेकिन अगर आप परमेश्वर के पीछे बने रहेंगे, everything will fall in line. Hallelujah. सब कुछ अपने समय पर होगा. So humble yourself so that God can lift you up. अपने आप को विनम्र करें ताकि परमेश्वर आपको उठाए. And that comes with humility. ये विनम्रता के साथ में आता है. You know King Saul in the Bible. आप बाइबल में शाऊल को जानते हैं, राजा शाऊल को. God chose him. You know how He chose him? आप जानते हैं जो परमेश्वर ने उसे चुना उसे किस प्रकार चुना. Look at 1 Samuel chapter 15 verse 17. 15:17 पहला शमूएल में हमें से देखते हैं. Are you all happy? क्या आप सब आनंदित हैं? Do you enjoy to be in the house of the Lord? क्या परमेश्वर के भवन में आप आनंदित हैं? Even though we are online. हम ऑनलाइन हैं उसके बावजूद. Read 1 Samuel 15:17. पहला शमूएल 15 उसका 17. And Samuel said. शमूएल ने कहा. Samuel is talking to King Saul. राजा शाऊल से बात कर रहा है. And Samuel said. शमूएल ने कहा. When thou was little in thine own sight. जब तू अपनी दृष्टि में छोटा था. Was thou not made the head of the tribes of Israel? तब क्या तू इज़राइली गोत्रों का प्रधान ना हो गया? And the Lord anointed thee king over Israel. और क्या यहोवा ने इज़राइल पर राज्य करने को तेरा अभिषेक नहीं किया? Saul, remember when you were humble in your eyes. और शाऊल तू याद कर जब तू अपनी दृष्टि में विनम्र था. When you were small. जब तू छोटा था. There was no pride. कोई घमंड नहीं था. There was no arrogance. कोई अहंकार नहीं था. I know God. I am a believer for so many years. हाँ प्रभु मैं जानता हूँ मैं सालों से विश्वासी हूँ. When that kind of arrogant spirit was not there. In your life, जब तेरे अंदर उस प्रकार का अहंकार नहीं था कि हाँ मैं जानता हूँ. When you were little in your own eyes, जब तू अपनी दृष्टि में छोटा था. That is the time God chose you. उस समय पर प्रभु ने तुझे चुना. Made you the head of His kingdom. अपने राज्य का तुझे प्रधान ठहराया. Anointed you to be a king. तुझे अभिषेक दिया राजा होने Friends, के लिए. Friends, let us learn a lesson right from here. होगी यहाँ से हम एक पाठ को सीखें. When we are small in our sight. जब हम अपनी दृष्टि में छोटे हैं. That's the time more and more promotion comes in. उसी समय पर अधिक से अधिक पदोन्नतियां आती हैं. You know, it's so sad to see so many believers. ये बहुत ही दुख होता है देखकर कई सारे विश्वासी. They can't even handle some breakthrough and some blessing. और कुछ आशीषें कुछ छुटकारे वो पाते हैं लेकिन उसी को वो संभाल नहीं पाते. Even a little blessing has come. थोड़ी सी आशीष भी आती है. Oh, they just look high. वो बहुत ही ऊंचा देखने लगते हैं. They become very proud. घमंड आ जाता है. You know, please understand, God loves you so much. आप देखिए परमेश्वर आपसे बहुत प्रेम करता है. He wants to give you more. वो आपको और देना चाहता है. But if you are walking in that spirit of arrogance and pride, लेकिन उस अहंकार और घमंड में अगर आप चल रहे हैं, till you learn the lesson, God is not going to bring the next blessing in your जब तक आप उस पाठ को नहीं सीखेंगे परमेश्वर और आशीषों को नहीं लाएगा. Do you know why? आप जानते हैं क्यों? Because that blessing will crumble you down. क्योंकि वो आशीषें आपको बिखेर देंगी. You are strong. You are not strong enough to hold those blessings. आप इतने ताकतवर नहीं हैं कि उन आशीषों को आप रोके रखें. Saul was small in his eyes. और देखें शाऊल जो है शुरुआत में परमेश्वर ने उसे चुना. You are small in your own eyesight. God is going to use you and promote you. अगर आप अपनी दृष्टि में छोटे हैं तो जरूर परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा. With a proud and arrogant eyes and spirit, you are running for job here and there. You are not going to get it. जब घमंड और अहंकार भरी आंखों के साथ आप इधर उधर दौड़ रहे हैं, आपको नहीं मिलेगा. You may run many days. कई दिनों तक आप दौड़ सकते हैं. You are not going to get it. लेकिन आप नहीं पाएंगे. You humble yourself. लेकिन जब आप अपने आप को दीन करते हैं, jobs will come knocking at your door. नौकरियां आपके दरवाजे पर आएंगी. You look at another incident in the life of David. एक और उदाहरण को हम देख सकते हैं दाऊद के जीवन से. Again and again, God is reminding David on this. बार बार दाऊद को परमेश्वर स्मरण दिलाता है. Sometimes we have to remind ourselves too. कई बार हमें भी अपने आप को ये याद दिलाना है. Look at 1 Chronicle chapter 17 verse 7 in KJV. पहला इतिहास 17 उसका 7. Now therefore thus shall thou say unto my servant David. So अब तू मेरे दास दाऊद से ऐसा कहे. Thus saith the Lord of hosts. कि सेनाओं का यहोवा यूं कहता है. I took thee from the sheep court.
कि मैंने तुझको भेड़शाला से, even from following the sheep, और भेड़ बकरियों के पीछे फिरने से, thou shouldest be ruler over my people Israel. इस मनसा से बुला लिया कि तू मेरी प्रजा इज़राइल का प्रधान हो जाए. My message today is humility. मेरा संदेश है विनम्रता. So I am not going back into the circumstances in which God is telling. और परमेश्वर किन परिस्थितियों में इसको कह रहा है, मैं उस पे नहीं जा रहा हूँ. I'm only telling that God is telling to David through the prophet, I took you from the sheep. और परमेश्वर भविष्यवक्ता के द्वारा दाऊद को कह रहा है कि भेड़शाला से मैंने तुझको चुना. You were like a cowboy. और तू काउबॉय के समान था. You were just running after a few sheep of your father. तू भेड़ बकरियों के पीछे फिर रहा था. And you were taking care of the sheep. उन भेड़ों को तू संभाल रहा था अपने पिता की. Oh, you were just down to earth. तू बहुत ही विनम्र था. There was no pride in your eyes. कोई घमंड नहीं था तेरी आंखों में. You just followed me there. तू मेरे पीछे चला करता था. I chose you there. मैंने तुझे वहां चुना. And made you ruler over my people. और अपने लोगों पर तुझे शासक ठहराया. So again, God reminds David from where He took him. और परमेश्वर दाऊद को स्मरण दिला रहा है कि कहां से उसने उसे चुना है. While you are listening to me, जब आप मुझे सुन रहे हैं, why don't you go back in your life? क्यों ना आप अपने जीवन में पीछे मुड़ें? Write in your mind, आपके मन में, how you were when you were with a small child. जब आप छोटे बालक समान थे, उस समय पर आप कैसे थे? From what background you are coming? आप किस पृष्ठभूमि से आ रहे हैं? Why don't you go back and think about it? क्यों ना उसके बारे में मुड़कर आप सोचें? Sometimes we need to remind ourselves from where we are coming. कई बार हमें अपने आप को स्मरण दिलाना होगा कि हम कहां से आ रहे हैं. Because believers tend to forget from where God chose them. क्योंकि विश्वासी गण इस बात को भूल जाते हैं कि प्रभु ने उन्हें कहां से चुना है. As a result, God is unable to bless you. और देखें, इसके कारण परमेश्वर आपको आशीष नहीं दे पाता. The Bible says God wants to load on you with His goodness. और परमेश्वर अपनी भलाई से आपको तृप्त करना चाहता है. But you cannot even handle one blessing. एक आशीष भी आप नहीं संभाल पा रहे हैं. God knows that if He gives more blessing, you will be crushed. और प्रभु जानता है अगर और आशीष वो देगा तो आप दब जाएंगे, कुचल जाएंगे. Look at Psalms 136 verse 23. 136:23 वचन. Look at what King David is talking. आप देखिए राजा दाऊद क्या कहता है. Who remembered us in our low estate? उसने हमारी दुर्दशा में हमारी सुधि ली. For His mercy endureth forever. उसकी करुणा सदा की है. God remembered us when we were nobody. जब हम कुछ भी नहीं थे, उसने हमें स्मरण किया. Today you want to build your life by your strength. आज आप अपनी ताकत से अपने जीवन को बनाना चाहते हैं. You want to lead your life by your own guidance. आप अपने मार्गदर्शन से अपना जीवन चलाना चाहते हैं. Look at the same verse in TPT. उसी वचन को अगर हम TPT में देखें, and you get a little bit more revelation. थोड़ा here. और हमें प्रकाश इस पर मिलता है. He is the God who chose us when we were nothing. हम कुछ भी नहीं थे, तब वही परमेश्वर था जिसने हमें चुना. Brother, I am looking at your eyes right now. भाई, मैं आपकी आंखों पर देखकर ये कह रहा हूँ. Sister, I'm looking at your eyes right now. बहन, मैं आपकी आंखों पर देखकर ये कह रहा हूँ. When you were nothing, God chose you. जब आप कुछ भी नहीं थे, परमेश्वर ने आपको चुना. So don't let the devil bring the spirit of pride and arrogance into your life. शैतान को अनुमति ना दे वो घमंड और अहंकार को लेकर आए. He is the God who chose us when we were nothing. वो परमेश्वर है जिसने हमें चुना जब हम कुछ भी नहीं थे. His tender love for us continues forever on forever. उसका प्रेम सदा सर्वदा के लिए हमारे लिए बना है. Hallelujah. Hallelujah. His tender love and mercy. उसका कोमल प्रेम और दया हमारे लिए still continues. वो आज भी है हमारे लिए. What you have seen is only nothing. जो आपने देखा है वो बस कुछ ही है. It's just a tip of the iceberg. और ये आइसबर्ग की ऊपरी परत मात्र है. So much God has got. प्रभु के पास बहुत कुछ है. Oh, His joy. उसका आनंद. His blessing. उसकी आशीष. His healing. उसकी चंगाई. His deliverance. उसका छुटकारा. His financial deliverance. आर्थिक छुटकारा. Relationship of, you know, blessing. रिश्तों में जो आशीष. So many things God has got for you. कई सारी चीजें प्रभु ने आपके लिए रखी हैं. You and I need the favor of God. आपको और मुझे परमेश्वर का अनुग्रह चाहिए. His favor opens door everywhere. उसका अनुग्रह हर जगह द्वार को खोल देता है. His favor opened the door for Joseph in the court of Pharaoh. और देखें, फिरौन के सामने यूसुफ के लिए द्वार को खोल दिया उसके अनुग्रह ने. The favor of God for Daniel opens the door in the court of Nebuchadnezzar. नेबुकदनेस्सर के
के सामने द्वार को खोल दिया प्रभु ने दानियल के लिए। I want to tell you, you and I need the favor of God. और देखें आपको और मुझे परमेश्वर का अनुग्रह चाहिए। Come on, take your hand. अपने हाथ को ले। Put it on your chest. अपने छाती पर रखें। Say like this. मेरे साथ में कहें। I need the favor of God. आप कहिए मुझे परमेश्वर की करुणा चाहिए। Say it. I need the favor of God. मुझे परमेश्वर की करुणा चाहिए। Because the favor will open doors for you. क्योंकि उसकी करुणा हमारे लिए द्वारों को खोलेगी। The favor will open the Red Sea for you. उसका पक्ष उसकी करुणा हमारे लिए लाल सागर को दोभाग करेगी। And you will see a path right there. Nobody has ever seen it. Hallelujah. आप वहीं पर सूखे मार्ग को देख पाएंगे जिसे पहले कोई नहीं जानता था। God wants to open doors and paths for you in water. परमेश्वर आपके लिए मार्गों को खोलना चाहता है। In fire. आग में। And in the wilderness. और मरुभूमि में। Oh, you and I need the favor of God. आपको और मुझे परमेश्वर का अनुग्रह चाहिए। That happens when you know that you are nothing. ये तब होता है जब आप जानते हैं कि आप कुछ भी नहीं हैं। Hallelujah. Hallelujah. Do you feel that you are nothing in the presence of God? क्या आप ही महसूस करते हैं कि आप परमेश्वर की नजरों में कुछ भी नहीं हैं? I'm just on my first point telling humbleness brings your promotion. मैं इस पहले बिंदु पर हूं कि विनम्रता पदोन्नति को लेकर आती है। Whatever the enemy has stolen from you. जो कुछ भी शत्रु आत्मिक शत्रु आपसे चुरा गया। Whatever the virus has stolen from you. जो कुछ भी वायरस आपसे छीन गया। He will make it seven times. Hallelujah. सात गुना वो वापस लौटाएगा। He's a God who makes seven times more. सात गुना वापस देने वाला वो परमेश्वर। So look at another verse. एक और वचन हम James chapter 4 verse 10. याकूब 4 उसका 10. KJV. KJV. Humble yourself in the sight of the Lord and he shall lift you up. अपने आप को परमेश्वर के अधीन करो और वो तुम्हें उठाएगा। So humble yourself. अपने आप को अधीन करें। Point number 2. दूसरा बिंदु। Humbleness brings God's power and deliverance in our life. विनम्रता परमेश्वर की सामर्थ्य और छुटकारे को लेकर आती है। Humbleness brings God's power and deliverance. विनम्रता परमेश्वर के सामर्थ्य और छुटकारे को लेकर आती है। I want all of us to understand. Sometimes we feel humbleness means weakness. कई बार हम सोचते हैं विनम्रता कमजोरी को दर्शाती है। Humbleness is not weakness. विनम्रता जो है कमजोरी नहीं है। That we all have to understand very clearly. इस बात को हम सबको समझना है। I am so humble so that I will not tell anybody about their mistakes. और मैं इतना विनम्र हूं इसलिए मैं किसी को उनकी गलतियों के बारे में नहीं बताऊंगा। You may be a leader in the church. आप कलीसिया में अगुवे होंगे। And you may be a leader of a group. आप एक ग्रुप के अगुवे होंगे। And you know that certain people they are really committing sin and going wrong way. आप जानते हैं कुछ लोग हैं जो पाप कर रहे हैं गलत दिशा में जा रहे हैं। I am so humble. I will not hurt anybody. मैं इतना विनम्र हूं मैं किसी को चोट नहीं पहुंचाऊंगा। You are totally wrong. आप पूरा गलत समझ रहे हैं। Leader, अगर आप अगुवे हैं, you need to admonish, आपको सुधारना होगा, you need to reprove, आपको सुधारना है, you need to correct people, लोगों को सही करना है, सही क्या है बताना है, turn them from the wrong way back to Jesus, गलत दिशा से लोगों को फिरा कर सही दिशा में लाना है, you have to open your mouth and speak. आपको मुंह खोल कर जो है कहना होगा। Because that's why God has put you as a leader. इसीलिए परमेश्वर ने आपको एक अगुवे के रूप में रखा है। People think, oh, I'm so humble. और लोग कहते हैं, आप सोचते हैं कि आप बहुत विनम्र हैं। No, you are humble. I'm going to tell you what Jesus did. आप देखिए मैं आपको बताऊंगा कि यीशु ने क्या किया। Humbleness is not weakness in your spirit. और देखें विनम्रता आपकी आत्मा में कमजोरी को नहीं दर्शाता। Humbleness is not weakness in your life. आपके जीवन की कमजोरी नहीं है विनम्रता। Humbleness is not weakness in your character. आपके चरित्र की कमजोरी नहीं है विनम्रता। You know what Jesus did? आप जानते हैं यीशु ने क्या किया? He cast out the demons by his word. उसने अपने वचन से दुष्ट आत्माओं को निकाल दिया। One word he said. उसने एक शब्द कहा। Get out. निकल जा। That's all. वो बस इतना ही। A man with a legion, he just completely is delivered. एक व्यक्ति जिसमें दुष्ट आत्मा की सेना थी, वो उससे छुटकारा पाता है। He said that one word. एक शब्द उसने कहा। Let there be light. कि उजियाला हो। There was light. वहाँ पर And that light is still today, hallelujah. It is not weakness. वो कमजोरी नहीं है. It is a word of authority. ये अधिकार के शब्द हैं. He spoke with authority. उसने अधिकार के साथ में बोला. People were amazed at the authority by which he was speaking. जिस अधिकार के साथ में वो बोल रहा था, उसे देखकर लोग अचंभित हुए. In front of Pilate. पिलातुस के सामने. Oh, the empire, the Roman empire. और पूरा रोमी साम्राज्य. He's bound. वो बंधा हुआ है. He's beaten. उसे मारा गया है। He's about to be crucified. उसे क्रूस पे चढ़ाया जाने वाला है। And Jesus standing in front of Pilate. और यीशु पिलातुस के सामने खड़ा है। And he's telling, "Do you know that I have power to release you or kill you?" और वो कहता, पिलातुस कहता है, "तुझे पता है मैं तुझे छुड़ा सकता हूँ यहाँ से मार भी सकता हूँ." Jesus looks straight on his eyes. यीशु सीधा उसकी आँखों में देखते हैं। You don't have any power over me other than what is given.
given to you. और यीशु कहते हैं तेरा मुझ पर कोई अधिकार सामर्थ नहीं, उसे छोड़ जो ऊपर से तुझे मिला है. Do you mean to say that is weakness? आपको लगता है वो कमजोरी है? That is not weakness. वो कमजोरी नहीं. But still the Bible calls Jesus as the Lamb of God. लेकिन बाइबल फिर भी यीशु को परमेश्वर का मेमना कहती है. The Lamb of God. वो परमेश्वर का मेमना है. Oh, but strong in his humility. लेकिन अपनी विनम्रता में वो बहुत ही मजबूत है. You know why he humbled himself? अब जानते हैं क्यों उसने अपने आप को विनम्र किया. Look at Philippians chapter 2 verse 8 on. फिलिप्पियों 2:8 से अगर हम देखें. Reading in KJV. KJV में. And being found in fashion as a man. और मनुष्य के रूप में प्रकट होकर. He humbled himself. अपने आप को दीन किया. Became obedient unto death. यहां तक आज्ञाकारी रहा. Even the death of the cross. की मृत्यु, हां क्रूस की मृत्यु. Wherefore God also hath highly exalted him. इस कारण परमेश्वर ने उसको अति महान भी किया. And given him a name. उसको वह नाम which दिया. Which is above every name. जो सब नामों में श्रेष्ठ है. Name of Jesus. कि यीशु के नाम पे. Every knee should bow. हर एक घुटना टेके. Things in heaven. जो स्वर्ग में हैं. Things in the earth. पृथ्वी पर हैं. Things under the earth. और जो पृथ्वी के नीचे हैं. And that every tongue should confess. और हर एक जीभ अंगीकार करे. Jesus Christ is Lord. कि यीशु मसीह ही प्रभु हैं. To the glory of God the Father. परमेश्वर पिता की महिमा के लिए. I said my second point is humbleness brings God's power and deliverance. मैंने कहा मेरा दूसरा बिंदु है कि विनम्रता छुटकारे को, आजादी को लेकर आती है. Jesus humbled himself till the death on the cross. क्रूस पर मृत्यु तक यीशु ने अपने आप को विनम्र किया. Do you know why? अब जानते हैं क्यों? Because deliverance can take place. क्योंकि छुटकारा आ सकता है. Salvation can take place. उद्धार आ सकता है. Healings can take place. चंगाइयां आ सकती हैं. Demon possession can be set free. दुष्टात्माओं से लोग आजाद हो सकते हैं. All these things are power. ये सारी चीजें सामर्थ्य. And you need to have the power. आपके अंदर में ये सामर्थ्य. Jesus went into 40 days fasting. यीशु 40 दिन के उपवास में गए. When he came back. जब वो वापस आए. Came in the fullness of the power of the Holy Spirit. सामर्थ्य से, पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से परिपूर्ण होकर वो बाहर आए. But he was humble as the lamb. लेकिन मेमने के समान वो विनम्र थे. Humbleness helps you to learn. और विनम्रता सीखने में आपकी मदद करती है. Please, I want to encourage every one of you. मैं आप सभी को उत्साहित करूंगा. I'm going to give you some verses you will understand. कुछ वचन मैं आपको दूंगा जिससे आप समझ पाएंगे. Because without humility nothing is going to happen. बिना विनम्रता के कुछ भी नहीं होगा. Look at the life of David again. दाऊद के जीवन को देखें. Look at the angel of death is standing there with a sword in his hand. और देखें वहां पर मृत्यु का दूत जो है तलवार को लिए हुए खड़ा है. In the place of Arauna. और अरौना उस स्थान पर. And then the sword is drawn out against Jerusalem. यरूशलेम के विरोध में जो है वो स्वर्गदूत तलवार को निकालता है. Already 70,000 plus people dead. 70,000 लोग पहले ही मर चुके थे वहाँ. Now again the sword of the Lord is drawn out against Jerusalem. फिर से यरूशलेम के विरोध में परमेश्वर का परमेश्वर की तलवार बाहर खड़ी है. David comes there. और दाऊद वहाँ पर आता है. It is I who committed sin. जिसने पाप किया है अपनी नजरों. Why should these sheep suffer? वो कहता है ये भेड़े क्यों इसका दुख उठाएं? You kill me. तो मुझे मार प्रभु. Please leave these people. तू इन लोगों को छोड़ दे. He humbled himself. उसने अपने आप को दीन किया. Do you know what happened? आप जानते हैं क्या हुआ? Words order came from heaven. स्वर्ग से ये आदेश आया. Told that angel. उस स्वर्गदूत से कहा गया. Put back your sword. अपनी तलवार को वापस रख दे. My son has humbled himself. मेरे बेटे ने अपने आप को विनम्र किया. Deliverance of Jerusalem took place. यरूशलेम का छुटकारा उस समय पर. Deliverance of human people took place. मनुष्यों का छुटकारा हुआ वहाँ पर. Because David humbled himself. क्योंकि दाऊद ने अपने आप को विनम्र किया. Oh, I can tell you stories after stories. मैं कई ऐसी घटनाएं और कहानियां बता सकता हूं. As you humble yourself, जैसे आप अपने आप को दीन करते हैं. Look at the king and the people in Nineveh. Nineveh में जो लोग हैं और वहां के राजा when को देखिए. Jonah went and preached the gospel. जब योना जाकर वहां सुसमाचार को देता days, है. You are going to be wiped out. 40 दिन में तुम्हारा नाश हो जाएगा. It could have taken place like Sodom and Gomorrah. वो स्थान भी सोदोम गोमोरा के समान नाश but हो सकता था. But they humbled themselves. लेकिन उन्होंने अपने आप को विनम्र किया. 120,000 people were saved. 120,000 लोग बच गए. Your humility bring deliverance not only for you, for others. आपकी विनम्रता सिर्फ आपके जीवन में नहीं दूसरों के जीवन में. Your humbleness bring deliverance not only for your city, for the nation. केवल आपकी विनम्रता आपके शहर नहीं, आपके देश में भी एक छुटकारे को लाती है. Humility, humbleness, the key for your promotion in life. आपके जीवन में पदोन्नति की कुंजी विनम्रता है. In your ministry, आपकी सेवकाई में. In your cell group, आपके cell group. In your
your department, आपके विभाग में, whatever you are doing for God, जो भी आप प्रभु के लिए कर रहे हैं, you have humility, spirit of humility, it's going to open many doors for you. अगर विनम्रता की आत्मा आप में है तो कई द्वारों को you humble yourselves under the mighty hand of God. आप अपने आप को परमेश्वर के हाथों तले विनम्र करें. When he lifts you up, जब वो आपको उठाता है, your brethren who mistreated you, they will come there begging for food. आपके खुद के सगे संबंधी जो आप जिन्होंने आपके साथ गलत बर्ताव किया वो आपके People सामने खड़े wanted to sell you and kill you, वो लोग जो बेच कर मार डालना चाहते थे आपको, they will come begging for food, वो भोजन के लिए हाथ फैलाए होंगे आपके सामने, you will still treat them with love, hallelujah. उस अवस्था में भी आप प्रेम पूर्वक उनके साथ My third point is right here. मेरा तीसरा बिंदु Humbleness brings God's anointing. विनम्रता परमेश्वर के अभिषेक को लेकर Everybody say God's anointing. कहिए परमेश्वर का अभिषेक. God's anointing. परमेश्वर का अभिषेक. The yoke shall be destroyed because of the anointing of God. अभिषेक परमेश्वर के अभिषेक के कारण जुआ तोड़ा जाएगा. You know that and I know some of us may not know it. और आप में हम जानते हैं हो सकता कुछ लोग ना जानते भी. In Old Testament three types of people were always anointed. और पुराने नियम में तीन प्रकार के लोग हमेशा अभिषेक होते थे. Kings were anointed. राजाओं का अभिषेक होता था. Priests were anointed. याजक अभिषेक पाते थे. Prophets were anointed. भविष्यद्वक्ता भी अभिषेक पाते थे. Why they were anointed? क्यों ने अभिषेक दिया गया? To bring deliverance and so many blessing the life of the people. लोगों के जीवनों में छुटकारा को और कई आशीषों को लेकर आए. My third point, humbleness brings God's anointing in your life. मेरा तीसरा बिंदु विनम्रता परमेश्वर के छुटकारे को लेकर आता है. You are already anointed by the Holy Spirit. आप पहले से पवित्र आत्मा के द्वारा अभिषेक हैं. That unction is right inside you. वो आत्मा आपके अंदर में है. But it needs when you humble yourself is going to become more effective in your life. लेकिन जब आप अपने आप को विनम्र करते हैं वो आपके जीवन में और अधिक प्रभावी हो जाता है. Look at a verse from James. याकूब से अगर हम देखें chapter 4 verse 6. 4 उसका 6. But he giveth more grace. वो और अधिक अनुग्रह भी देता है. Therefore he saith, इस कारण ये लिखा है, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. कि परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है पर दीनों पर अनुग्रह करता है. You know that word grace right there? आप जानते हैं यहाँ पर जो अनुग्रह शब्द है. Some of us already know. हम में से कई लोग इसे जानते हैं. The meaning of charisma. और ये जो है करिश्मा जो शब्द है उसको बताता है. The meaning of anointing. अभिषेक का जो अर्थ है. As you humble yourself. जब आप अपने आप को विनम्र करते believer, हैं, एक विश्वासी के रूप में, एक evangelist के रूप में, एक staff के रूप में, एक अगुवे के रूप में, as a businessman, एक businessman के रूप में, as a father, एक पिता के रूप में, as a mother, एक माँ के रूप में, as a child, एक बच्चे के रूप में, oh, when you humble yourself, जब आप अपने आप को विनम्र करते हैं, God's anointing is going to flow in your life. परमेश्वर का अभिषेक आपके जीवन में बह सकता है. Because humbleness right here will mean the maturity. और देखें क्योंकि विनम्रता जो है परिपक्वता को लेकर आएगी. Yes, your anointing comes because you're maturing. और देखें आपका अभिषेक आता है क्योंकि आप परिपक्व हो रहे हैं. I am the least of the apostles. मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ. I'm the least of the saints of God. संतों में मैं सबसे छोटा हूँ. I'm the chief of sinners. पापियों में सबसे बड़ा पापी हूँ. That maturity makes way for God's anointing to grow and grow in your life. वो परिपक्वता परमेश्वर के अभिषेक को आपके जीवन में बढ़ाती जाती है. You say only one word. आप एक शब्द मात्र कहिए. People's lives are changed. लोगों का जीवन बदल you जाएगा. Just say only one word. एक बात आप कहेंगे. Healings takes place. चंगाइयां होंगी. Because there's a maturity. क्योंकि वहाँ पर परिपक्वता. And that's what you read in Psalms. यही हम भजन संहिता में पढ़ते हैं. Just like that, you know, the anointing that overflows from the head of Aaron. और ये हारून के सर से जो अभिषेक का तेल बहा. And overflows over the beard. और उसकी दाढ़ी से बहते हुए. Beard, the maturity, sign of maturity. अब दाढ़ी जो है वहां पर परिपक्वता को दर्शाती है. And goes down on his clothes. उसके वस्त्र से बहते हुए to the border. उसके वस्त्र के छोर से. And goes down become a river. वो वहां से बहते हुए एक नदी बन जाती है. The anointing that flows in your life will become a river. Hallelujah. जो अभिषेक आपके जीवन में बहता है वो एक नदी समान हो जाएगा. It will bless the people. वो लोगों को आशीषित करेगा. Humbleness brings God's anointing. विनम्रता परमेश्वर के अभिषेक को लेकर आती है. He giveth grace unto the humble. वो विनम्र को अनुग्रह देता है. Look at another verse from Bible. बाइबल से वचन देखें. Proverbs chapter 22 verse 4. 22:4 नीति वचन. I'm reading in Amplified. मैं Amplified में पढ़ रहा हूँ. The reward of humility. और विनम्रता का जो प्रतिफल That is having a realistic view of one's importance. और जो अपने खुद के महत्व के विषय में सही समझ को रखता है. And the reverent worshipful fear of the Lord is rich. Riches, honor, and life. और यहोवा के भय मानने का फल धन महिमा और जीवन होता है. That means the reward of humility is riches, honor, and life. इसका अर्थ है नम्रता का जो फल है वो धन महिमा और जीवन. When you humble yourself, जब
आप अपने आप को दीन करते हैं obeying the word of God, परमेश्वर के वचन का पालन करने में, you know, in following the word of God, वचन का अनुसरण करने में, abiding in the presence of परमेश्वर की उपस्थिति में बने रहने में, leading a clean life, एक साफ सुथरा जीवन जीने में, when you depend on God, जब आप परमेश्वर पे निर्भर हैं, do you know what you are telling? आप जानते हैं आप क्या कह रहे हैं? You are literally showing you are humble. आप बता रहे हैं कि आप विनम्र हैं. Because you are telling God, without me, I cannot make it. क्योंकि आप कह रहे हैं, प्रभु तेरे बिना हम नहीं कर पाएंगे. So the reward of humility is riches, honor, and life. विनम्रता या नम्रता का जो फल है वो धन महिमा और richness in every area of your life. आपके जीवन के हर एक क्षेत्र में हम धनवान हों. Don't get confused with the word rich. The moment you hear the word rich, you know, don't think about a gold, silver, money, and then big balance in the bank. जैसे ही हम धनवान होने की बात कहते हैं, हम तुरंत पैसा, सोना, चांदी, बैंक में कितना पैसा है, उसी पर हमारा ध्यान ना जाए. That is just one of the manifold blessings of God. जब परमेश्वर की बहुतायत की आशीषों का वो एक भाग मात्र है. Riches means rich in your life. और देखें, धनवान होना मतलब अपने जीवन से rich in your maturity. अपने परिपक्व में आप धनवान, rich in your gentleness, अपनी सज्जनता में धनवान, rich in your love, अपने प्रेम में धनवान, rich in your generosity, अपनी उदारता में धनवान, rich, you know, in your helping one another, एक दूसरे की मदद करने में आप धनवान. Then the reward of humility is honor. तब देखें जो आपका प्रतिफल है वो you are आदर honored. है. Hallelujah. आपको आदर दिया जाता है. Oh, a culture of honor in your family. आपके परिवार में एक आदर की संस्कृति. If you are a man of God, अगर आप परमेश्वर, if you are a pastor, अगर आप एक पास्टर, if you are an evangelist, अगर आप एक, you know how to give honor to those to whom honor belongs. और देखें, आपको पता है जिसके लिए आदर दिया जाना है. You are not a stingy miser. आप कंजूस नहीं है उस क्षेत्र में. You are generous in honoring people. आप उदारता से लोगों का आदर करते हैं. And then reward of humility is life. और जीवन विनम्रता का फल है. I have come that you may have life. मैं आया कि तुम जीवन पाओ. And have it more abundantly. वरन बहुतायत का जीवन पाओ. Now listen to this statement I make right here. इस वाक्य को सुने जो मैं कहता हूँ. Abundance is the nature of the kingdom of God. और देखें, बहुतायत परमेश्वर के राज्य का स्वभाव है. Abundance is the nature of the kingdom of God. बहुतायत परमेश्वर के राज्य का स्वभाव है. What is the point I'm making? मैं क्या कह रहा हूँ? Abundant in love. प्रेम में हम बहुतायत हो. Abundance in mercy. दया करुणा दिखाने में बहुतायत. Abundance in relationship. रिश्तों में बहुतायत. Abundance in, you know, your giving to God. परमेश्वर को देने के विषय में बहुतायत. Abundance helping one another. एक दूसरे की मदद करने में बहुतायत. Abundance in praying for others. दूसरों के लिए प्रार्थना करने में बहुतायत. Abundance standing with those who are marginalized and suffering and praying for them. जो लोग दयनीय अवस्थाओं में हैं, उनके लिए खड़ा होना, उनके लिए प्रार्थना करने में बहुतायत. In other words, everything about the kingdom of God, everything about the life that you and I have, जो भी जीवन आपका और मेरा है, जो कुछ भी है, वो सब is an abundance of life. वो बहुतायत का जीवन है. Your joy is abundant. आपका आनंद बहुतायत. Your peace is abundant. आपकी शांति बहुतायत. You have good sleep. आप अच्छी नींद ले पाते हैं. You have joy, rejoicing all the time. आनंद है आपके हृदय में. Because God has given the favor of abundance in your life. क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह पर हुआ है. I want to close my message with one word. एक वचन के साथ मैं समाप्त करूंगा. And then we'll go for a time of communion. उसके बाद हम प्रभु भोज में जाएंगे. If you are not taking communion, it's time for you to check your life. अगर आप प्रभु भोज में शामिल नहीं हो रहे हैं, समय है कि अपने जीवन को जांच लें. Some of you, I see that when as soon as the message is over, you are gone. और मैं देखता हूँ संदेश समाप्त होते ही आप चले जाते हैं. The communion is not something that man has invented. ये प्रभु भोज में शामिल होना मनुष्य ने बनाया. Communion is something Jesus has instituted. प्रभु यीशु के द्वारा नियुक्त हैं. You become part of him. या हम उसके उसके शरीर का भाग हो जाते हैं. You remember his death. हम उसकी मृत्यु को स्मरण करते हैं. And the blood he shed for you. उस लहू को जो उसने हमारे लिए बहाया. Because it is through the blood we can defeat the enemy. क्योंकि ये उस लहू के द्वारा है कि हम अपने शत्रु पर जय पाते हैं. So participate in it. इसमें शामिल. If there are things in your life, अगर आपके जीवन में ऐसी चीजें हैं, confess it right away. उसका अंगीकार करें. And believe God will forgive you just like that. परमेश्वर पे विश्वास करें. Let us look at the last verse that I'm going to bring to you. इस आखिरी वचन को हम देखें. Taken from Micah. मीका की पुस्तक. Chapter 6, verse 8 in NLT. छठवां अध्याय आठवां वचन. No, O people, the Lord has told you what is good, and this is what He requires of you. हे मनुष्य, वे तुझे बता चुका है कि अच्छा क्या है, और यहोवा तुझसे इसे छोड़ और क्या चाहता है. The prophet is having a conversation. What is the thing God expects from us? यहाँ पर भविष्यवक्ता इस वार्तालाप को कर रहा है कि परमेश्वर आपसे क्या चाहता है. And he gives answer. और उसका उत्तर भी देता है. This is what he, God, requires of you.
और परमेश्वर आपसे यही चाहता है। Come on, everybody listen to me. सब ध्यान से सुनिए। In closing of the message, समाप्त करते हैं। What is the thing God requests of me? परमेश्वर मुझसे क्या चाहता है? What is the thing God wants me to do? प्रभु क्या चाहता है मैं क्या करूं? To do what is right. कि मैं न्याय से काम करूं। To love mercy. कृपा से प्रीति रखूं। And to walk humbly with your Lord. और परमेश्वर के साथ नम्रता से चलूं। To do what is right. जो सही है वो हम करें। To love mercy. कृपा से प्रीति रखें। And to walk humbly with your God. और अपने परमेश्वर के साथ नम्रता That is what God wants you and me to do. परमेश्वर आपसे और मुझसे यही चाहता है। Every day in our life we'll walk with Jesus. हर दिन अपने जीवन में हम यीशु के साथ। Many things about tomorrow. कल के विषय में कई बातें। We may not even know. हम नहीं जानते होंगे। Don't worry about it. उसकी चिंता ना करें। You know who is holding your hand. आप जानते हैं किसने आपके हाथ को। And you know who he is. आप जानते हैं वो कौन है। God is holding your hand. परमेश्वर आपके हाथों को पकड़े है। When the storm comes. जब तूफान आते हैं। When the doubt comes. जब संदेह आते हैं। When problems come. जब परेशानियां आती हैं। Hold on to the hand of God. उस हाथ को थामे रहें। Oh, hold on to the hand of God. उस हाथ को थामे रहें। He will never let you go. वो आपको कभी जाने नहीं देगा। I'm just going to pray right now. इस समय पर मैं आपके लिए प्रार्थना करूं। If you have any needs in your life, आपके जीवन में कोई भी आवश्यकता है, you can take your right hand. अपने दाहिने हाथ को ले। And you can put it on your chest. अपने छाती पर रखिए। And even I want to tell. मैं ये भी कहना चाहूंगा। If you are someone who has not opened your heart to the Lord, अगर कोई है जिसने प्रभु को अपने हृदय में नहीं बुलाया है, I just would request you to come into an intimate relationship with Jesus. मैं आपसे कहूंगा यीशु के साथ एक नजदीकी संबंध में all आ सकते हैं। All His blessings are for you. उसकी सभी आध्यात्मिक आशीषें आपके लिए हैं। What all you have to do is Jesus, come into my heart. आपको बस कहना है यीशु मेरे दिल में आइए। I accept you as my Lord and Savior. आपको अपने प्रभु और उद्धारकर्ता के रूप में From मैं स्वीकार करता हूं। From today onwards you are my Lord. आप कह सकते हैं आज से प्रभु तू मेरा प्रभु। I am your child. मैं तेरी संतान हूं। Wash all my sins. मेरे सभी पापों को धो दे। By your precious blood. अपने बेशकीमती लहू से। Lead me and guide me. मेरी अगुवाई कर मार्गदर्शन। And as you say this, जैसा आप ये कहते हैं, Immediately God comes in your heart. तुरंत परमेश्वर आपके मन में your आता है। Your spirit is quickened up. आपकी आत्मा जलाई जाती है। Then He will lead you from glory to glory. महिमा से महिमा की ओर वो आपकी अगुवाई करता है। It's a simple prayer. While you are listening to me, you can do it. जैसे आप मुझे सुन रहे हैं, इस प्रार्थना को आप कर सकते हैं। Do it right in your heart. अपने हृदय में आप इसे करें। I'm going to pray for people right now. मैं लोगों के लिए प्रार्थना करूंगा। All those, whatever your needs may be. आपकी आवश्यकताएं कुछ भी। Take your right hand, put it on your chest. अपने दाहिने हाथ को लेकर। Father God, in the mighty name. Of Jesus, पिता यीशु के सामर्थ्य नाम से, we come to the throne of grace. हम अनुग्रह के सिंहासन के समक्ष आते हैं. With boldness, we come to the throne of grace. बड़ी निडरता के साथ में हम आते हैं. Lord, you are a God who hears a prayer. तो हमारी प्रार्थनाओं को सुनने वाला परमेश्वर. Lord, I pray for every one of your children. आपके सभी जनों के लिए हम प्रार्थना करते हैं. Faced with many challenges, God. कई चुनौतियों का वो सामना कर रहे हैं. Personal challenges. कई व्यक्तिगत चुनौतियां. Challenges of sickness. बीमारियों से जुड़ी समस्याएं. Challenges of financial problems. आर्थिक समस्याओं से जूझ रही चैलेंजेस ऑफ रिलेशनशिप प्रॉब्लम रिश्तों में समस्याएं हैं चैलेंजेस ऑफ लोनलीनेस गॉड अकेलेपन से गुजर रहे हैं और चैलेंजेस ऑफ रिजेक्शन तिरस्कार की भावना से जूझ रहे हैं लॉर्ड दैट दे आर बीइंग रिजेक्टेड बाय द लव्ड वन वो ऐसा महसूस करते हैं उनके प्रियजनों ने उन्हें छोड़ दिया सम टाइम दे फील सो लोनली दे डोंट नो वेयर टू गो कई बार इतने अकेलेपन से जूझते हैं कि उन्हें नहीं पता वो कहां जाएं सम ऑफ योर चिल्ड्रन सिटिंग हियर दैट मे बी फेस्ड विद द चैलेंजेस लॉर्ड In many areas of our life. और कई होंगे जो अपने जीवन के कई क्षेत्रों में चुनौती का सामना Maybe कर रहे challenges of hopelessness. आशाहीनता से जूझ रहे होंगे. Maybe challenges of personal weaknesses, the sin that besets them so easily. व्यक्तिगत कमजोरियों से हो सकता है गुजर रहे हो. God, one touch from you, Lord. प्रभु तेरा एक स्पर्श. One word from you. तेरा एक शब्द. Everything will fly away from them, God. सब कुछ उनसे दूर हो जाएगा. Everything will flee from them, God. सब कुछ उनसे दूर हो जाएगा. One word. तेरा एक you शब्द told the nation of Israel, तूने इज़राइल राष्ट्र से कहा, when you found them in blood, hallelujah, प्रभु जब तूने उन्हें बनाया, प्रभु, when you saw them on the side of the road, जब तूने सड़क मार्ग के किनारे उन्हें देखा, when they were born, nobody to help them, जब प्रभु उस समय पर कोई नहीं उनकी मदद you said only one word, तूने एक शब्द मात्र कहा, live. कि जी लिव जी लिव और जी एंड दे लिव इवन टुडे गॉड आज तक जीवित हैं सो फादर स्पीक अ वर्ड प्रभु तू अपने एक शब्द मात्र माय सर्वेंट विल बी हील्ड मेरा सेवक चंगा हो जाएगा टुडे वी प्रे द सेम प्रेयर आज हम उसी प्रार्थना को करते हैं यू स्पीक अ वर्ड तू उस शब्द को बोल प्रॉब्लम्स विल फ्ली राइट नाउ हमारी परेशानियां भाग जाएंगी सिकनेसेस विल
bow down, O God. बीमारियां झुक जाएंगी. Bondages will come down crumbling. बंधन टूटकर गिर जाएंगे. Deliverance will take place. छुटकारा होगा. One word, God. तेरा एक शब्द. One word, God. तेरा एक शब्द. Speak to your people right now. अपने लोगों से तू इसी समय. And I feel God is speaking to you right now. परमेश्वर आपसे इसी समय कह रहा है. In your different situation, God's word is coming to you right now. आपकी विपरीत परिस्थितियों में परमेश्वर का वचन आपके पास आ रहा है. You have been hearing the word of the Lord. परमेश्वर के वचन का certain word God is taking and breathing over those words. परमेश्वर इन वचनों को लेकर अपने श्वास को फूंक रहा है. Right now, those words are becoming like a rhema spoken word is coming into your spirit right now. और वो वचन रेमा वाणी समान आपकी आत्मा में प्रवेश कर रहे हैं. And that word is for you, my brother. और वो वचन आपके लिए है. And that word is for you, my sister. ये वचन आपके लिए है. Receive the rhema word. उस रेमा वाणी को भाएं. Live. जी. Hallelujah. Hallelujah. God. प्रभु, you breathe over your word, O God. तू अपने श्वास को उस वचन पर फूंक. Speak to your children. अपने जनों से बात. Thank you. You have been speaking to. धन्यवाद कि तू हमसे बात कर रहा है. Give us grace to humble ourselves. अनुग्रह दे हम अपने आप को दीन. Wait in your presence. तेरी उपस्थिति में इंतजार कर. In your time, you will do everything beautiful. अपने समय में तू सब को सुंदर कर. Cover all of them by the blood of the Lamb. मेमने के लहू से हम सब को घेर. You put a fence around them. चारों तरफ बाड़ा बांधते. And in Jesus' name we pray. यीशु के नाम से प्रार्थना कर. Everybody said. सब कहे. Amen. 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 We are going to pray for the communion. हम प्रभु भोज के लिए प्रार्थना करेंगे. You have to realize that we don't do it just like a sort of a routine. और देखें कुछ परंपरा समान हम इसे नहीं करते हैं. His body was broken for us. उसका देह हमारे लिए तोड़ा गया. His blood was shed for the remission of our sin. यीशु का लहू हमारे पापों से छुटकारे के लिए बहाया गया. One drop of blood of Jesus can wipe out the enemy kingdom. यीशु के लहू का एक कतरा उस आत्मिक शत्रु के राज्य को नाश कर सकता है. One blood of Jesus can wipe out the sins of the whole world. एक बूंद उसके लहू का पूरे मानव जाति के पापों का समाधान करता है. Only with that blood we can enter into the holy of holies. केवल उसके यीशु मसीह के लहू के कारण ही हम अति पवित्र स्थान में प्रवेश कर सकते हैं. So this holy communion is not something to be trifled with. ये प्रभु भोज हल्के में लेने की बात नहीं है. We participate in this with the really loving reverential fear to the Lord. एक आदर में भय और सम्मान के साथ प्रभु के प्रति हम इसमें शामिल होते हैं. You will hear a portion being read here. You can even see it on the screen. आप वचन के पढ़े जाने को सुनेंगे, वचनों को स्क्रीन पे भी देखेंगे. And then we will pray. क्योंकि यह बात मुझे प्रभु से पहुंची और मैंने तुम्हें भी पहुंचा दी कि प्रभु यीशु ने जिस रात वे पकड़वाया गया रोटी ली और धन्यवाद करके उसे तोड़ी और कहा कि ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो. इसी रीति से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया और कहा यह कटोरा मेरे लहू में नई वाचा है, जब कभी पियो तो मेरे स्मरण के लिए यही किया करो. क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभु की मृत्यु को जब तक वह न आए प्रचार करते हो. इसलिए जो कोई अनुचित रीति से प्रभु की रोटी खाए या उसके कटोरे में से पिए वह प्रभु की देह और लहू का अपराधी ठहरेगा. इसलिए मनुष्य अपने आप को जांच ले और इसी रीति से इस रोटी में से खाए और इस कटोरे में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभु की देह को ना पहचाने वह इस खाने और पीने से अपने ऊपर दंड लाता है. इसी कारण तुम में से बहुत से निर्बल और रोगी हैं और बहुत से सो भी गए. Father, in the mighty name of Jesus. पिता यीशु के सामर्थ्य नाम से. Thank you for the first Sunday of September, God. इस पहले रविवार के लिए हम प्रार्थना करते हैं. Lord, we long to meet one another in person. व्यक्तिगत रूप से जरूर हम एक दूसरे से मिलना चाहते हैं. But till that time comes. वो दिन आने तक. We meet with one another in your presence. तेरी उपस्थिति में हम यहाँ मिलते हैं. Through these online services. इस ऑनलाइन सभाओं के द्वारा. Today, God, we have come together. आज हम इकट्ठा हुए हैं. To participate in this holy communion. इस प्रभु भोज में शामिल होने के लिए. We thank you, Lord, for the bread. धन्यवाद इस रोटी के लिए. We thank you for the blood. इस प्याले के लिए धन्यवाद. For the cup in which we are going to, Lord, drink from. इस प्याले के लिए जिससे हम पीने जा रहे हैं. Lord, I pray. प्रभु हमारी प्रार्थना. That you bless the cup. प्रभु की तो इस प्याले को आशीष एंड यू ब्लेस द ब्रेड
तो इस रोटी पर आशीष। I'm just telling all our brothers and sisters, अपने सभी भाइयों बहनों से मैं, if you are as a family, अगर आप एक परिवार, take the bread in your hand, आप अपने रोटी को हाथ, take the cup in your hand, अपने प्याले को, if you are a single person, अगर आप अकेले, take both in your hand, दोनों को अपने हाथ, and we are already praying, हम प्रार्थना कर, and we are going to bless it right now, हम इसे आशीष, Father in your mighty name, पिता तेरे सामर्थ्य नाम से, we bless the bread, हम इस रोटी पर आशीष को, bless the cup, इस प्याले पर आशीष, as your children, Lord, take from this bread and eat it, जैसे तेरे जन इस रोटी में से लेते हैं, as your children, Lord, drink from this cup, तेरे जन प्रभु इस प्याले में से पीते हैं। Help them to remind themselves, Lord, and to remember till you come what you did on the cross of Calvary for us. अनुग्रह दे वो स्मरण रखने पाए प्रभु तेरे आगमन तक कि तूने कलवरी क्रूस पर क्या किया है। Thank you, Lord, through your flesh, Lord, you opened the way for us. धन्यवाद तेरी देह के द्वारा तूने हमारे लिए मार्ग को खोला। Through your blood, you have given us the boldness to enter into your holy of holy. अपनी निडरता के द्वारा तूने अनुग्रह दिया कि हम अति पवित्र स्थान में प्रवेश करें। So bless the bread, O God. इस रोटी पर तेरी आशीष। Bless the cup. इस प्याले पर तेरी आशीष हुए। And in Jesus' name we pray. यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं। Amen. Amen. Now, your husband and the wife, you can minister to one to another, and God will bless you. आप एक दूसरे की सेवा कर सकते हैं और प्रभु आपको आशीष दे। It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place in redeeming sacrifice. Washes me. Let's pray and close our service. आइए प्रार्थना के साथ समाप्त करें। Father, we commit ourselves in your hand. पिता हम अपने आप को तेरे हाथों में सौंपते हैं। In the next whole week, Lord, give us grace to walk in your presence. अनुग्रह दे कि आगे पूरे सप्ताह तेरी उपस्थिति में हम चलने पाएं। Continue to remember, Lord, the authority that you have given to us as believers. जो अधिकार तूने विश्वासियों के रूप में हमें दिया है उसे हम स्मरण करने पाएं। Continue, Lord, help us, Lord, to continue to remember the power of being humble, Lord. विनम्र होने की जो सामर्थ्य है उसे हम स्मरण रखने पाए। Bless your children. अपने जनों को तो आशीषित कर। Jesus name we pray. यीशु के नाम से हम प्रार्थना। Everybody said. सब कहें। Amen. Amen. Together we are telling the benediction. मिलकर हम अनुग्रह कहें। The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with us now and forever and ever. Amen. Amen. God bless you. Have a great day. Church, we believe God has blessed us and spoken to each one of us today. God has given us the key to promotion, the key to power and deliverance, and the key to God's anointing. So let's strive to be humble, and in due time, God will lift us up. Have a blessed week, and we'll meet again next Sunday at 10 a.m. for our online Sunday service. Stay blessed.